नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, हैदरी हुसैनियत, हुसैनियत यजीदियत, यजीदियत अली दियां दुश्मना तलानत, अली दियां दुश्मना तलानत पर मोहम्मद इवाल मोहम्मद सलावत। कसीदा पढ़ते हैं अल्लाह तआला। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फीह हुदा सीधा पढ़िए जी। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। हुण आपके सामने मौलाना अलामा सैयद नकी शाह और इन्हां तों बाद जनाब जाकर सैयद होबदार शाह और खुराम अब्बास जाफरी, दुरिया अब्बास नियाज़ी आज चकवाल, जैद इबरा शरोज थईम आप मुल्तान, अरफे आकर जैन अब्बास जीवन और इंशाल्लाह वो भी पहुँच गए। हुण तुहाडे सामने जनाब अलामा नकी शाह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका वल मुस्तकीम सिरातल लदीना अनअमता। बिस्मिल्लाहिर
الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد خدایا محمد وآل محمد عزت المد صد کے تمام احباب دا اس مقدس محفل چورا عبادت شمار فرما بانیان دے صفے ماتم وسایا اس تے بدلے دے مرحومین دے درجات بلند فرما حاضرین اور بانیان دے تمام دلی مقاصد بہ مطابق شریعت پورے فرما ماہ مبارک رمضان دے اس با برکت محفل دے اندر جتنیاں بھی اس مہینے دیاں برکات ہیں سب دے شامل حال فرما سب نو اس مہینے تو فائدہ حاصل کرن دی توفیق عطا فرما بارویں ہادی علیہ الصلوۃ والسلام دے ظہور استعجیل فرما اپنی دعاواں دی قبولیت واسطے بانیان دی حاجات دی برابری واسطے صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد زیادہ دیر نہیں بسم اللہ جی بسم اللہ تمام احباب اللہ پاک تھوڑے قدم قدم تے عبادت شمار فرمائے خود قرآن مقدس دے اندر خالق فرمیندہ الذین یبیتون سجدا و قیاما کچھ لوگ ایسے کہ جڑے اپنی راتاں نوں گزاردے اللہ دے سجدے اور اللہ دے قیام وچ وہی لوگ ہیں کہ جڑے دنیا چ بھی کامیاب ہیں اور آخرت چ بھی کامیاب بہت سارے لوگ رات دے وقت فضول محفلاں چا بڑا وقت ضائع کر دیں خوشحال نصیب ہے انہاں دا جڑا ذکر خدا اور ذکر مصطفیٰ و آل مصطفیٰ دے وچ گزار دیں ماہ مبارک رمضان نزول قرآن دا مہینہ ہے جس دے وچ خالق نے قرآن نازل فرمایا اور اس مہینے دے وچ سب تو زیادہ بندے نو کوشش کرنی چاہیے کہ تلاوت کلام پاک کرے اور اس نو سمجھن دی کوشش کرے بہت سارے مقامات تے قرآن پاک دے دروس ہو رہے ہیں اور سارے احباب جڑے نیٹ تو واقف ہیں کوشش کرو کہ انہاں دے مثلاً ایک میں تمہیں اشارہ دیواں کہ قرآن پاک دے صرف تلاوت نہیں بلکہ قرآن نو سمجھن دی کوشش کرنی قرآن دے وچ لفظ وسیع دا معنی ہوندا خلیفہ وسیع دا معنی ہے نائب رسول وسیع دا معنی ہے جس نو اسی فقہ جعفریہ دے وچ امام دا معنی کر دے سمجھ آندی پئی ہے تو وسیع جویں ساڈے نبی دے وسیع بارہ ہیں انجے قرآن دے وچ لفظ بھی بارہ مرتبہ ہی آیا ہے وسیع دا پورے قرآن دے اندر وسیع دا لفظ بھی بارہ مرتبہ ہے جویں مہینے بارہ ہیں قرآن دے اندر چونکہ عربی دا لفظ ہے مہینے نو آکھے ویندے شہر تے شہر دا لفظ بھی بارہ مرتبہ ہے کوئی جاگتے پہ ہو دے آسمان نو عربی وچ آکھدے سماوات آسمان نو کی آکھدے سماوات دے آسمان ستن تے سماوات دا لفظ بھی قرآن نے جو سات دفعہ ہے کیا ہے تو یعنی قرآن پڑھن دے نال تعلق رکھ دے قرآن نو غور و فکر کرنی اس مہینے اگر بندہ کوشش کرے کہ قرآن دے نال تمسک کرے تو خدا اس دی توفیقات اضافہ فرمائے
तमाम अहबाब नूं अपील कर सा कि ये महीना अल्लाह जाने बस साड़ी जिंदगी चौड़ा है या कोई ना। तो इस दे भी 12 दिन गुजर गए तो शायद 18 या 17 दिन बाकी, तो जिंदगी दे ये भी नहीं पता 18 मिनट भी बाकी हैं या नहीं। तो लिहाजा कोशिश करो इस महीने तो फायदा उठाओ। ये महीना है मगफिरत दा, अल्लाह दे माफ करन दा महीने। एक एक दिन ने चला कितने कितने लोगों दे गुनाह माफ कर दे। मसलन जेड़ा शेख मुफीद ने फजाइल उल आमाल दे विच लिखे कि जेड़ा बंदा 12वां रोज़ा रख दे तो अल्लाह पाक उस दे जितने पिछले गुनाह होंदे वो गुनाह माफ करके तो उन्हां गुनाह दे बराबर उसके नामा माल च नेकियां लिख छोड़े। बहुत ही बख्शिश दे दिहाड़े, बख्शिश मंगनी चाहिए, अपने मरहूमी नूं याद करना चाहिए। दुआए खुदावंद मुताल तुहाडी तौफीका ते खैर इजाफा फरमाए और मालिक बानियान दी ए महफल ओ मजलिस नूं इबादत शुमा फरमा के अजरे अजीम अता फरमाए। सलावत बर मुहम्मद वाले मुहम्मद। फिर भी सलावत सूरह फातिहा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्ताईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन'अमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम युलद वलम यकुन लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम युलद वलम यकुन लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम युलद वलम यकुन लहू कुफुवन अहद। यकशिफ अल करबे अन वजह अखीह अल हुसैन अलैहिस्सलाम इकशिफ करबे व करबल मोमिनीना बिहक अखीक अल हुसैन अलैहिस्सलाम। या बाबुल हवाइज या हिजाब उम्मुल मसाइब या सकाए मासूमा सलवातुल्लाह अलैहा या अबुल फजल अल अब्बास अलैहिस्सलातु वस्सलाम अदरिकनी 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 फी सबीलिल्लाह। इलाही साढ़े इस कलील जी इबादत नूं अपने बारगाह दे विच कबूल फरमा। जितने साहिबान मौजम तशरीफ फरमाओ आमीन। हर बंदा आखे दुआवां थोड़े वास्ते मंगी दियां इहा तां दरबार है जिते जहान भर दियां मुश्किलां आसान होंदियां दुआवां मुस्तजाब होंदियां। आमीन बुलंद आवाज़ नाल आखी करो। मालिक सानू वाजिबात अदा करन दी तौफीक अता फरमा। मालिक सानू आयमा अलैहि सलातु वस्सलाम दे फरामीन ते अमल पैरा होण दी तौफीक अता फरमा। मालिक अल्लाह उते किसे अज़ादार मोमिन नूं मौत ना आवे जे ते ज़वार ना बण वंजे। जितने भी अज़ादार सिक दे वदन मालिक तमाम नूं हजो ज़ियारात दी सआदत नसीब अता फरमा। मालिक इस नाजक दौर च हर शरीफ अज़ादार मोमिन दी इज्जत महफूज फरमा और सानू सही मैनेज साइयां दा आज़ादार मुहिब मातमी शिया बनन दी तौफीक अता फरमा। मालिक बरोज़े माशर मुहम्मद वाले मुहम्मद दी शिफात नसीब अता फरमा। मालिक अल्लाह वास्ते बीमार करबला दा जितने आज़ादार बीमार इन तमाम नू शिफाए कुली अता फरमा। बाबुल हवाए शहजादा पाक अली असगर बादशाह दा वास्ते मालिक जितने मोमिन इन बे औलाद इन मालिक तमाम नु नेक और साले नरीना औलाद अता फरमा। जिन्होंने अता की उन्होंने नेक और साले बना। मालिक जितने मकरूज इन तमाम दे कर्ज अदा फरमा। जितने मोमिन इन परेशान हाल इन तमाम दियाँ परेशानियाँ दूर फरमा।
मालिक वास्ते मौला मूसा काजम बादशाह दी बेजुर्म असीरी दा जितने भी अजदार मोमिनीन कैदे चिन मालिक उन्होंने जल्द अज जल्द रिहाई अता फरमा। मालिक जितनी दुआवां मेरे जिम्मे लाइया गई मैंने याद नहीं या नहीं तू अला कुले शैन कदीर है तेरी जात बेहतर जान दी अगर वह ठीक और जायजन तो अपने दरबार उन्होंने कबूल फरमा। मालिक हाजरीन मजालिस दे जितने भी नेक दिली नेक मकासद मालिक उन्होंने पूरा फरमा। मालिक साढ़े लखा दिका दुआ साढ़े हादी बर हक मौला कायम आले मुहम्मद द जल जहूर फरमा। दुआवां दी कबूलियत वास्ते सोहणी सलवात। जितने साहिबान तुसां तशरीफ फरमाओ अगर नाराज ना हो एक गुजारिश करसा कदम कदम नियाज हुसैन अज इत्थे बुजुर्ग बैठे खास करके जवान तुस अगे तशरीफ लायो ताकि जिहड़े पिछू आसन आसानी नाल वाते माहौल भी डिस्टर्ब ना हो सी ठीक है ना बाद दे चावें नाले पिछे बैठे सन मेहरबानी। पढ़ना मैं ज़्यादा जिक्र मसह भी है मगर इब्तदाए मजलस है मेरा दिल चाहता है जितने मातमी तशरीफ फरमाओ थोड़िया झोलियाँ तक मजलस के हवाले नाल एक फरमान पहुँचा देवां। कुछ बंदे भाईजान घरों सोच के टुरदन जो सा बड़ा कीमती वक्त छोड़ के ना असी मजलस पा के चवेंदे पे हूँ गल उस बंदे नाले मेरी जड़ा घरों सोच के टुरदा है जो बड़ा मैं कीमती वक्त जड़ा जिंदगी दा कीमती वक्त उसनु छोड़ के तो मैं मजलस पा के पे बहना। मैं आखना ही कुछ चाहना जो कीमती तेरी जिंदगी दा वक्त होए जड़ा जिक्र शबीर गुजरदा है ठीक है। इतें ही मेरे छेवें बादशाह मौला जाफर सादिक आले मोहम्मद दा फरमान है मौला दी अजमत ते सलवात। मेरे बादशाह फरमाते पेन अज तक किसी बंदे नूं याद नहीं उस अपनी जिंदगी दी पहली मजलस कदा सुनी। मौला दा फरमान है यकीनन कोई बंदा दावा नहीं कर सकदा जो किसी बंदे अपनी जिंदगी दी पहली मजलस कदन सुनी माँ दी गोद सुनी भाई जान बचपन सुनी लड़कपन सुनी जवानी सुनी ज़ईफी सुनी कोई बंदा दावा नहीं कर सकता। मौला पे फरमेंदन कोई बंदा दावा नहीं कर सकता उस अपनी जिंदगी दी पहली मजलस कदा सुनी। इमाम पे फरमेंदन अजा तेरी उस पहली मजलस दा सवाब लिखण च फरिश्ते मसरूफ हैं ठीक है। तबीयत रली दसना चाहना इत्थे बाण दा मकाम कितना है। अगला फरमान मेरे बादशाह दा अगर थोड़ी तवज्जो होवे तो थोड़ी झोलियां तक पहुँचावा। मेरे बादशाह पे फरमेंदन जेड़ा बंदा साढ़े जिक्र च शर्त है जो खलूस नीयत शर्त है जो खलूस नीयत। मौला पे फरमेंदन जेड़ा बंदा साढ़े जिक्र च सिर्फ बह के उठी वंजे उस बंदे दे जिंदगी दे गुनाह माफ होंदे ठीक है। पढ़न वाला भावें कोई भी होवे फरमान थोड़ी झोलियां तक पहुँचावण दा मकसद ही आई। पढ़ने वाला चाचा जी भावें जो भी होवे थोड़ी तवज्जो फकत जिक्र ते होवे तुसा जिक्र परस्त होवो जाकर परस्त नहीं। वेखो ना जिथे सफ विछदी थोड़ा भी अकीदा तो मेरा भी अकीदा है चाचा सही उत्थे 14 पाक तशरीफ लाए आंदे ने दो जो है जिथे एक मासूम दे भाईजान आमद होवे ना वह जा हरम तो घट कोई नहीं होंगी तो जिथे 14 पाक मौजूद होवे ना वत ओ जगह यकीनन जन्नत तो घट कोई नहीं होंदी ते जेड़ा बंदा जन्नत च बह के वत आसे पासे दा ख्याल रखे उस बंदे दा अपना मुकद्दर ठीक है। हुण सोहणी जी सलवात पढ़ो तो मैं जिक्र पाक दी इब्तदा करा। जद ही बवो जिक्र दा हो के बवो सजे खब्बे थोड़ी ज़हन ना वंजे أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بلند صلوات الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وال जन्नातुल मोमिनीन सलवात।
अस्सलात व सलाम अला मन काना नबियन व आदम बैन अलमाय व दीन सलवात। सैयद सकलायन या शमसिल मशरकायन वाल मगरबायन जदेल हसन वाल हुसैन अबिल कासम मोहम्मद सलवात। तो अलीन फियाओ मिल खंदा के अफजलाओ मिन इबादत सकलाए नारा हैदरी जियो वे सिवताए अल हसन वल हुसैन सलवा। अस्सलातु वस्सलामु अला सैयदतिल जलीलतिल मखदूमतिल महरूमत अला के मेरा से अबिया सैयदतिल निसाइल आलमीन अखा बंद करके दबनाल सलवात। पढ़दा पिया मैं ऊं कह दीदी मजलिस पढ़दा बिस्मिल्लाह करा मैं बिस्मिल्लाह करा रोसो इतना जितना पाक जिक्र दे वारिस चाहते केड़ा कैदी थोड़ा तो मेरा सतवा इमाम मौला मूसा काज़म जेडे बंदे दी हले तक हाय ना निकली होवे चाचा साईं मैं क्यों ना आखा जो 14 साल दा बेजुर्म कैदी। मैं बिस्मिल्लाह करा पढ़दा पिया मैं ऊं कैदी दी ते जाए तांग जिंदान हंडाया रोवे नाले लोगो 14 साल दे आए वो अरजे बेचुआ आसमान नजर नहीं। मैं बिस्मिल्लाह करा जी बाबा मैं नौकर हाय वो 14 साल दे अरसे बेचुआ आसमान नजर नहीं आया मिट्टियां तो बैठे असा क्यों वधे रोंदे आ केड़ी गल है जेड़ी सन वधी रोंदी है। पढ़दा पिया पंजी रजाब ओ वक्त तू सुबह दे हारून ऐलान कराया जाले मादा कोई कैदी मर गया है ओ वेच कैद खाने दे जंदा वारिस कोई नहीं। मैं बिस्मिल्लाह करा जी बाबा मैं नौकरा मरी तो नौकरी है मैं तो कोशिश खड़ा करे ना जो हर रख दा वजू होवे सारे इबादत शामिल हो आयो जो ही वाले रात रोन बैठे हो पढ़दा पिया पंजी रजा मादा कोई कैदी मर गया है ओ बेच कैद खाने दे जंदा वारिस कोई नहीं। आया मैं बिस्मिल्लाह करा जेड़े बंदे दे हले तक आए ना निकली होवे मैं लफ्ज तब्दील करके वेण आखदा मैं
ਉਹ ਕੈਦੀ ਦੀ ਗੁਰਬਤ ਫੜਦਾ ਤੇ ਜਾਂਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਵਾਰਸ ਆਏ ਨਹੀਂ ਓਏ ਰੋਵੇ ਨਾਲੇ ਲੋਗੋ ਜਿਹੜਾ ਮਰਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਵੀ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਕਿਹੜਾ ਦੁੱਖ ਪੜਾ ਤਾ ਤੂੰ ਰੋਸੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਮਰਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਵੀ ਆਏ ਵੋ ਕੈਦੀਆਂ ਕਹਿ ਆਣ ਜ਼ੰਜੀਰ ਲਹਾਏ ਨਹੀਂ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਮਰਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਵੀ ਆਏ ਵੋ ਕੈਦੀਆਂ ਕਹਿ ਆਣ ਜ਼ੰਜੀਰ ਲਹਾਏ ਨਹੀਂ ਫਰਦਾ ਪੀਆ ਜਹਦੇ ਵਤਨ ਤੇ ਉਹਨ ਵੀ ਰੱਬ ਜਾਣੇ ਉਹ ਕਿਉਂ ਆਏ ਨਹੀਂ ਆਏ ਹੁਕਮ ਹਾਰੋ ਨਕਮੀ ਨਦਾ ਇੱਕੋ ਤ੍ਰੈ ਦੀ ਕੋਈ ਦਫਨਾਏ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਜਿਤਨੇ ਬੰਦੇ ਆਏ ਕਰਕੇ ਰੋਂਦੇ ਪਏ ਗੈਰਤ ਲੋ ਜ਼ਹਾਰ ਮਿਲ ਗਈ ਏ ਔਖੀ ਕੈਦ ਵਧੇ ਗੁਜ਼ਰੇਂਦਨ ਮਰੇ ਇਮਾਮ ਫਰਮੇ ਨੰਦਰ ਹੋ ਗਾ 14 ਸਾਲ ਔਖੀ ਕੈਦ ਗੁਜ਼ਾਰੇ 14 ਸਾਲ ਦੇ ਅਰਸੇ ਚ ਨਾ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਖਾਣਾ ਮੰਗੇ ਨਾ ਪਾਣੀ ਮੰਗੇ ਫਰਮੇ ਨੰਨ ਅੱਜ ਕੁਝ ਮੰਗਣਾ ਮੈਨੂੰ ਖਾਲੀ ਨਾ ਬੁਲਾਵੇ ਦਰੋਗਾ ਦਾ ਮੰਗ ਕੈਦੀ ਕੇ ਮੰਗਣਾ ਜਾਣਾ ਸਿਆ ਦਾਦਾ ਮੰਗਦਾ ਇਹੋ ਕੁਝ ਸਿਆ ਦਾਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਕੈਦ ਦੀ ਤੰਗ ਵਾਹ ਦੂਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾ ਮੈਂ ਜ਼ੁਲਮ ਡਿਠਈ ਹਰ ਰੰਗ ਦਾ ਉਹ ਮੇਰੇ 14 ਸਾਲ ਲੱਗੋ ਵਿੱਚ ਗੁਜ਼ਰੇ ਮਰ ਮਰ ਕੇ ਵਕ ਤਹਾ ਲੰਘਦਾ ਸਿਆ ਦਾਦਾ ਮੋਢੇ ਕਤਲ ਦੀ ਵੋ ਨਸੀਬ ਨਾ ਹੋਵੀ ਤੈਥੂ ਜ਼ਾਰ ਦੌਲਤ ਨਾ ਮੰਗਦਾ ਮੰਗਦਾ ਇਹੋ ਕੁਝ ਇਹਨਾ ਸੀ ਖਾਂਦਾ ਉਹ ਮੂੰਹ ਮੋਕਲਾ ਕਰਵੋ ਮੈਂ ਰਾਜ ਕੇ ਤੜਾਪ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਬਹੁ ਜੀਵੋ ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਵੰਜੇ ਉਹ ਪਾਕ ਅਲੀਆ ਬੀਬੀ ਰਾਜ਼ੀ ਵੰਜਣ ਜਿਹੜੇ ਬੀਬੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਸ਼ਾਮ ਤੂੰ ਪੁੱਤਰ ਤੇ ਫਿਰਾਵਾਂ ਦੇ ਮੁੱਖੋਂ ਨਹੀਂ ਜੱਲਣ ਜ਼ਦਾਰੋ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦਾ ਛੋਟੇ ਜਜ਼ਾ ਕਰਾਂ ਚਾਚਾ ਜੀ ਦੁਆ ਖੜਾ ਮੰਗਦਾ ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ ਸ਼ਲ ਤੁਹਾਡੇ ਨਸਲਾਂ ਨੂੰ ਨਸੀਬ ਹੋਵੇ ਸ਼ਲ ਇਸ ਗਮ ਦੇ ਸਿਵਾ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਕਿਸੇ ਗਮ ਵਿੱਚ ਹਾਏ ਨਾ ਕਰੋ ਜਿਤਨੇ ਜ਼ਦਾਰ ਹਾਏ ਕਰਕੇ ਰੋਂਦੇ ਪਏ ਗੈਰਤਮੰਦ ਰੋਂਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਦੁਆ ਮੰਗੋ ਚਾਚਾ ਸਾਈਂ ਬਾਈਜਾਨ ਜੋ ਸਾਡੇ ਪਰਦੇ ਵਾਲੇ ਵਾਰਸ ਦਾ ਜਲਦ ਜ਼ਹੂਰ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜੇ ਇਮਾਮ ਪਰਦੇ ਗੈਬਤ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਵੀ ਬਾਈਜਾਨ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਖੂਨ ਬੈਠੇ ਰੋਂਦੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਆਏ ਨੇ ਨਿਕਲੀ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਖੂਨ ਰੋ ਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮਾਲਿਕ ਮੈਨੂੰ ਇਸਨੇ ਜ਼ਹੂਰ ਦੇ ਮੈਂ ਇਸ ਕਮੀਨੀ ਉਮਤ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਾ ਤਾਂ ਸਹੀ ਜੋ ਮੇਰੀਆਂ ਦਾਦੀਆਂ ਦਾ ਜੁਰਮ ਕਿਹੜਾ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਕੋਈ ਲੰਬੀ ਮਜਲਿਸ ਨਹੀਂ 71 ਮਾਤਮ ਵਾਲੀ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਝੋਲੀਆਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾ ਕੇ ਮਿੰਬਰ ਸੈਯਦਾਦੇ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਜ਼ਦਾਰੋ ਮੇਰਾ ਪਹਿਲਾ ਪਹਿਲਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਮਸਾਹਿਬ ਦਾ ਜਿਤਨੇ ਮੁਕਾਣੀ ਜ਼ਦਾਰ ਹਲਕੇ ਦੇ ਮਾਤਮੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਓ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੀ ਸਮਝ 'ਚ ਆ ਗਿਆ ਬਦ ਯਕੀਨਨ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੀ ਬੇਵਸ ਹਾਏ ਨਿਕਲਵੇ ਸੀ ਬਾਈਜਾਨ ਸਾਡੇ ਸ਼ੀਆਂ ਦੇ ਬਾਈਜਾਨ ਹਨ 12 ਇਮਾਮ ਜਿਹੜੇ 12 ਚੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਅਮੀਰ ਇਮਾਮ ਹਨ ਚਾਚਾ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਮੌਲਾ ਮੂਸੇ ਕਾਜ਼ਮ ਤੁਹਾਡਾ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਹੀ ਜੋ ਸਵਾਲ ਕਰੋ ਆ ਖੁਰਮ ਅਬਾਸ ਅਮੀਰ ਜੋ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਵਤ ਅਸਾਂ ਗਰੀਬ ਕਿਉਂ ਸੜੇ ਨਿਆ ਗਰੀਬ ਸਦਣ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿਹੜੀ ਪਹਿਲੀ ਵਜ੍ਹਾ ਦੱਸਾਂ ਅਗਰ ਤੂੰ ਹਾਏ ਕਰੇ ਉਹ ਗੈਰਤ ਲੋ ਵਤਨ ਤੇ 18 ਧੀਆਂ ਤੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਤੇ ਵਹਿਣ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਾ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਆਏ ਨੇ ਨਿਕਲੀ ਜਨਾਜ਼ੇ ਉਹ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਧੀਆਂ ਤੇ ਭੈਣਾਂ ਵਾਲ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਤੇ ਵਹਿਣ ਕਰਕੇ ਰੋਵਣ ਅਗਲੀ ਗੁਰਬਤ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦੀ 19 ਪੁੱਤਰ ਤੇ ਜਨਾਜ਼ਾ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਛਾਇਆ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਇਸ ਪਿੰਡ 'ਚ ਕੋਈ ਗਰੀਬ ਤੋਂ ਗਰੀਬ ਹੀ ਮਰ ਵੰਜੇ ਵਧਦੀ ਜਨਾਜ਼ੇ ਤੇ ਰਸ਼ ਹੋ ਸੀ ਇਹ ਤਾਂ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਵਾਰਸ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਹੈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਬਗਦਾਦ ਹਰ ਚੌਕ ਵਿੱਚ ਐਲਾਨ ਕਰਕੇ ਵਧੇ ਆਦਿਆ 7ਵੇਂ ਇਮਾਮ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਹੈ ਬਗਦਾਦ ਦੀ ਮੰਡੀ 'ਚੋਂ 4 ਮਜ਼ਦੂਰ ਬੁਲਾਵੋ ਜਿਹੜਾ ਗਰੀਬ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਚਾਹ ਕੇ ਭੁੱਲੇ ਬਗਦਾਦ ਥੱਲੇ ਵੰਜਣ
मैं बिस्मिल्लाह करा। अगली गुरबत मरे इमाम दी अजादारो कुल 37 औलादन मरे मौला दी। आखिरी गुरबत तवैन पे शुरू करे ना कुल 37 औलादन मरे इमाम दियाँ। फिर सुन लो कुल 37 औलादन मरे इमाम दी 18 धियाँ 19 पुत्र हो गैरा तल। इस तो वड्डी मैं केड़ी गुरबत पढ़ा ते तेरी हाय निकले। 18 धियां 19 पुत्र मैंने पाक जिक्र दी कसम है चाचा साईं। न कै धी दी कबर मदीने बनी न कै पुत्र दी कबर मदीने बनी। इंज मुल्क च रुल के मर गई मौला मूसा काजम दे औलाद जो कबरा नाल कहंदियां कबरे नहीं रलियां। मैं बिस्मिल्लाह करां मैं बिस्मिल्लाह करां। बस शरीफ चढ़ पिया कैद दा 14 साल सुंदी हरामी अंगूर जहर मिलाई मरे मौला दे सामने दिंदा है। अदे कह दिया हाके में वक्त दी तरफ तोहफा कबूल कर ओ गैरत मुंदो रजा दे बाबे। इस कमीने दे तोहफे दे पास डिठा है बद मरे मौला आसमान दे पास डिठा है बद। इस कमीने दे पास देख के मरे इमाम रुनन तो रोक फरमेंदन जालिमा हया करें आ इस कैद खाने को मेरा मुकानी डिठे ही। मैं बिस्मिल्लाह करा मैं बिस्मिल्लाह कर तैयारी मैं वैन दे करीब आ गया। फरमेंदन जालिमा हया करें इस कैद खाने को मेरा मुकानी डिठी। बेगैरत बकवास करके आधा खड़ा है कैदी तेन आलिया बीबी दी चादर दा वास्ता है तोहफा कबूल कर ओ गैरत मंदो। जै मेरे इस वास्ता दिका दिता ना मेरे इमाम फरमाया जालिमा वास्ता औखा दिती। इवें रजा दे बाबे इस कमीने दे पास हाथ वधाएन मेरे इमाम रुनन तो रोक वैन की तने सैया दादा बिस्मिल्लाह मेरी जद दा विरसा। मैं बिस्मिल्लाह करा फरमेंदन बिस्मिल्लाह दादे हसन दा विरसा। फरमेंदन बिस्मिल्लाह दादे सजाद कैदी करवट बदल खबे करवट बदल सकते हैं। आज को इतनी जुलम दी जहार मिली है भावे जो सीखा बदन चुभदियां रही हैं। बांधे बांधे मरे इमाम मिट्टी ते बह गए तालो मरे इमाम जहर मिली हुई आई औखी नमाज रजा दे बाबे पढ़ी। थोड़े तो मेरा सवाल क्या सोखी नमाज रजा दे बाबे पढ़िए। मैं को पाक जिक्र दी कसम है औखी नमाज रजा दे बाबे पढ़िए। हालत केड़ी है तज गड़िया न पैर अज बेड़िया न गल वजनी तो कही है। जहर मिली हुई आई खून दी उल्टियां पईया दी न औखी नमाज रजा दे बाबे पढ़िए। मरे इमाम नमाज तू फार जंजीर क्यों लहे ने मौला फरमेंदन मैं घर में बगैर ताना दे क्या दे कह दिया तेरे कोई घर है। सही दादा किले न दे घर क्यों है ना सैया दादा औलाद मिलन में ना बिगैरत ना दे क्या दे कह दिया तेरी कोई औलाद है। सैया दादा जाले मगिले ना दे 18 धिया हैं ओन भी पोतर हैं कभी गैरत ना दे क्या दधिया तो पर्दादार सुनिए पुत्र मुलाकात वास्ते क्यों नहीं भी आए। सैया दादा गिले ना दे 12 घर टुरे ना मैं दुआए न बेणी दवलन मरे बजड़े जिंदा दीवार समाए गए। कई पहाड़ा दिया गेड़िया च साम गए कई मुसाफरा नू पानी बदे पिले मरे मां फरमाया मदे जंजीर लहावे
बेगैरता दा मेरे कोल टाइम कोई नहीं। मेरे इमाम फरमाया मैं थोड़ा कह दी ना, मैं ते अल्लाह दी रज़ा दा कह दिया। गैरत अल्लाह रज़ा दा बाबे नारा तकबीर बुलंद कीता है। मैं कुबाद जिक्र दी कसम है अजा अकबर दी रहे मुक्की कोई नहीं। मुत्ते ते संती त्रुट के जमीन ते जान पैन। इल्मे इमामत दे नाल मेरे इमाम मदीने पहुंचन दरवाजे ते आए न। गैरत अल्लाह मेरे इमाम सर तो मामा लहाए कमर बदी ने। एक तली जमीन ते टेकी ने बे हथ नाल दस्तक दी ने। ओले ओले आवाज ये कौन है ते को पता नहीं। 14 साल दे कैदी दगर सैयदा दरजा दी मैं को सुनाने हुआ। 14 साल दे कैदी मैं आ रजा द बाबा मैं आ हुआ गरीब मैं आ। गैरत अल्लाह मरी सैन दर लहाए मरी माम घर दाखल दैन। दिया दी केड़ी हालत आई मिट्टी ते सुतियां पईयां। बीबी फरमे न रजा द बाबा आखो त मैं धिया नु जगैनिया। सैयदा दे जगावे नहीं मरी हालत देख के मार वै सैन। मैं सुतियां धिया नु आप मिलदा जेड़े बंदे दी हालत काए न निकली होवे। गैरत अल्लाह मरी माम सुतियां धिया दे कोल इवें आए ਜਿਵੇਂ ਦਾਵੀ ਵਾਲੇ ਦੀ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਲਾਜ ਤੇ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਆਏ ਨਾ। ਸੁਤੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਸਰ ਵਦੇ ਚੁੰਮਦੇ ਆਏ ਨਾ। ਉਸ ਧੀ ਦੇ ਸਰ ਤੇ ਆਏ ਨਾ ਜਿਹੜੀ ਘੁੰਮਦੀਆਂ ਪਹਾੜੀਆਂ ਚ ਰੁੱਲ ਕੇ ਮਰ ਗਈ। ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਮਨੇ ਇਮਾਮ ਕੋ ਧੀ ਦੇ ਔਖੇ ਸਫ਼ਰ ਜੂ ਯਾਦ ਹੈ ਨਾ। ਮਨੇ ਮੌਲਾ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਵਸ ਪਈਆਂ ਗਰਮ ਗਰਮ ਆਸੂ। ਧੀ ਦੇ ਰੁਖਸਾਰਾ ਤੇ ਜਾਣਪਨ ਮਰੀ ਸੈਣ ਦੀ ਅੱਖ ਖੁੱਲੀ ਹੈ। ਪਿਓ ਦੇ ਗੱਲ ਚ ਬਹੀ ਪਾਈਆਂ ਉੱਚਾ ਵੈਣ ਕਰਕੇ ਆਦੀ ਹੈ ਜਾਗੋ ਆ ਬਾਬਾ ਮਿਲਣ ਆਇਆ ਲੈ। ਗੈਰਤ ਵਾਲੇ ਧੀਆਂ ਇਵੇਂ ਆਈਆਂ ਜਿਵੇਂ ਤੱਸਾ ਪਾਣੀ ਦੇ ਪਾਸਿਆਂ ਲੈ। ਬਾਬੇ ਦੇ ਚੁਗਿਰਦ ਹਾਲਾ ਪਾਇਆ ਨੇ ਉਹ ਵੇਲੇ ਗਰੀਬ ਨੂੰ ਖੂਨ ਦੀ ਉਲਟੀ ਆਈ ਹੈ। ਉੱਚਾ ਵੈਣ ਕਰਕੇ ਆ ਨਾ ਰਜ਼ਾ ਫਿਰਾ ਜਲਦੀ ਆ ਸਾਡੇ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਕਹਿ ਮਾਰੇ। ਸਈਆ ਦਾਦਾ ਮੈਂ ਕੁਮਾਰਾ ਕਹਿ ਲਈ ਮੈਂ ਕੁਲਾਮ ਦੀ ਜ਼ਹਾਰ ਮਿਲ ਗਈ ਹੈ। ਆਖਰੀ ਵੈਣ ਮਿੰਬਰ ਪੈ ਛੁੜੇ ਨਾ ਜਿਤਨੇ ਬੰਦੇ ਆਏ ਕਰਕੇ ਰੋਂਦੇ ਪਏ। ਗੈਰਤ ਲੰਮੀ ਸੈਣੀ ਵੈਣ करके आ दिया खड़े बाबा ए दसा कितना अरसा कैद गुजारा ने। सैया दादा मदलाल 14 साल गुजारे ना। उच्चा वेण करके आ दन बाबा ए दसा 14 साल अज कितनिया ईदा होनिया ना। मने इमाम फरमाया मदलाल 28 ईदा होनिया ना। उच्चा वेण करके आ दन बाबा तेरी इमामत दी कसम है ओ साडिया गुजारी 28 हाय वो ईद गई या मिनत असाथ लाई वाजा असा सर देवा लुखुले दिया बाबा साडे सरा विच खा करवाई वाज। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। हुण तुहाडे सामने ज़ाकरे आले बैत जनाब सैयद हुबदार आप बस्ती कमाल शाह और इन्हों तो बाद जनाब खान शमद शाह आ मुराद आला और उन्होंने तो फौरन बाद ज़ाकरे आले बैत कारी उल कसैद जनाब दुरे अब्बास न्याजी आप चकवाल वह भी पहुँच गए इंशाल्लाह। ओ भाई शमद तो बाद इंशाल्लाह वह प्रसन्न गए। दुआ करें हम सच खुदा। बिस्मिल्लाह शिफ़ कर बे करबल मोमिनीन बे हक़े आफ़िकल हुसैन
في سبيل الله اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد تر ونيا أكبر سادي نبويسي سبحان الله جنا هاي كيتي ہے जवान पुत्र टुरने बड़े औखे होने जिन्हां दे जवान टुर वञे न उस बीमार दी हालत दिठी कर ओ जीवन दे लायक नहीं होंदा ते जेंदा अली अकबर दी अथर वञे करबला दे मैदान च पुत्र दमू चुम के खड़िया दे न टुर वञे अकबर मदीने मेरी जिंदगी दा सरमाया प्यू जो है अद है मौसम तेरी हया शादी दा वो नहीं सहरा सगा दपाया ओ तेरे दूर दे कांधी तुसा अकबर नहीं परनाया सैयदा दे अकबर हे अरमान पिया मौत दोवे ने ते को पानी नहीं सुभान अल्लाह आ गए मेरे हिस्से दे आंसू दुआ है मालिक कायनात बानियान दे माहल रिस्क इज्जत च इजाफा फरमा बैठे ढेर सारे हो आमीन थोड़ियां आखिए मेरे नौजवान भाई बैठे चलो मेरा दिल चाहता है पहले आजादार दी मोमिन दी ताकत च दसावा ते फिर आमीन आखावा मासूमीन पे फरमेंदन साडे मनन वाला बंदा साडे दुश्मन दे जनाजे च न वंजे इस जगह ते तो मैं पहली दफा आया मगर मैं मजलिस पहली दफा नहीं पढ़ रहा मजलिस हुण शुरू हुई है थोड़ा थोड़ा मेरे नाल बोल सो तो मैं थोड़े तक बात पहुंचा सकसा मासूमीन पे फरमेंदन साडे मनन वाला बंदा साडे दुश्मन दे जनाजे च न वंजे फिर बेफरमेंदे नगर मजबूरी दी वजह चला भी जावे जिस वक्त ओदी मगफिरत दी दुआ पई आउंदी होवे साडे मनण आला आमीन ना आखे पूछा गया मौला क्यों इमाम ने फरमाया मरण वाला है साडा दुश्मन ओ है जहन्नमी पिछों खड़ा है साडे मनण वाला ओ जहन्नमी है साडे मनन वाला साको इतना प्यारा है अगर साडे दुश्मन दे जनाजे च साडे मनन वाला आमीन चाखे अपने मनन वाले दी आमीन दे असा दुश्मन नु माफ कर तेरी आमीन ते अपने दुश्मन नु माफ कर सकदे न अगर ओही आमीन किसी आजादार वास्ते कीती जाए तो बहुत बड़ा जरिया है मजलिस शबीर रहमान अल्लाह इस मजलिस दा सदका जितने आजादार बैठे न चौदह दा जवार बना जिंदगी दराज हर कै को आजादारी दा शौक है हर किसी दे दिल दी हसरत है फिर आज दुआ च मंगने हैं यकीनन मोहम्मद वाले मोहम्मद मौजूद इन कबूल फरमाइसन मेरा मालिक ए आजादारी हर हलाल जादे दे घर विच कायम फरमा
कोई देर पढ़ना नहीं। मेरा इज्जत वाला भरा मिंबर ते तशरीफ फरमा है, हुक्म आई ते हाजरी हो गई ते काफ़ी चेहरियां दी ज़ियारत हो गई। थोड़ा और साडा रिश्ता हुसैन अला बड़ा करीबी रिश्ता है, मेरी ताइद फरमैसो। थोड़ी सोच तो मैं पहले मिंबर छोड़ दे, मैं खुश नसीब है वो बंदा जिन्हें मुर्शिद ना अली। थोड़ी खुश नसीबी थवाकू खड़ा दसे ना, खुश नसीब है वो बंदा जेदे मुर्शिद ना अली। ये फिर इस तू वी सत्तर आखसा, जे कुछ समझ आसी ओ भुले सी, जे कुछ समझ ना आसी ओ क्या भुले सी। खुश नसीबे हो बंदा जेड़ा बरोज़े माशर च वैसी, ते अली फखर ना लाग सी ओ मेरे मन ना लगया। किरदार ऐसा बना के बादशर दे मैदान इच तिन आखना पवे, मैं अली दा अली ना आखना पवे मेरा। बजुर्ग मेरी ताइद पे करे दिन, कूफा दा मिंबर नजफ दा वाली अली। मैं अपना बयान शुरू कर दिता, बस मैं शुरू ही करे सा ते थी चमुक सा। मैं थकावन अला जाकिर नहीं, मिंबर ते बह के तेरा ते मेरा मुर्शिद अली बैठा दे। हदे निगाह मजमे दे विच ढेर सारे मजमे दे विच ढेर वड़े मजमे दे विच नजफ दा वाली अली बैठा दे, तेरा ते मेरा मुर्शिद बैठा दे। मिंबर ते सोना बह के अली बैठा दे। पुछो मैं अली कोल, मैं अली दुनिया दे रस्ते भी जानना आसमान दे भी जानना। अली ने मिंबर ते बह के आख्या, किताब अला लिख दे, दूर खड़ा एक बंदा जड़ा मुसलमान नहीं यहूदी है, उस ए अली दा ऐलान सुने। खड़ा है दूर, मैं बड़ी बारीकी नाल गुजर सा, मैं देख सा इस इलाके दा मजमा कितना समझदार है। अली इत्था मिंबर ते बैठे ने, एक खड़े बड़े दूर। अली आख है जो मैं दुनिया दे रस्ते भी जानना आसमान दे भी जानना। ए इतने दूर खड़ के अपने दिल च कीती इस गाहल, अपने दिल च गाहल कीती इस जो अली जितना इलम मैं रखदा। मैं पहले आख्या बड़ा बारीकियां जुमले हर बंदा ना समझ सकसी, इतने दूर खड़े बंदे दे दिल च कीती हुई गाहल मेरे मौला सुन गई। दिल इस कीती हुई गाहल मेरे मौला सुन के दिए। अगर कोई मेरा अहले सुन्नत जमात बिरा बैठे, अहले तशरीफ बैठे, जिस मसलक नाल ताल्लक रखदे सैयद दी गल सुन, तेन पल्ले बा इमाम उहो ठीक होंदे जड़ा दिलां दियां सुने। वाह मिल गए जी मैन अपने जुमले दी कीमत। इतने बंदे दूर खड़े दे दिल्ली च कीती हुई गाल मेरे मौला ने सुनी, ते इमाम ने मिंबर ते बह के इशारा किया फुलां बिन फुलां मेरे करीब टुर पिया मौला दे सामने आ खड़ा। असा इमाम अपनी मर्जी नाल नहीं मनिया, साडे कोल अल्लाह मनवाए ते असी मनिया। इमाम दा अदल देखना है नियाज़े हुसैन, इमाम अली हुसैन शाह दा अदल देखना है। इमाम सामने खड़ाया बंदे को, इंदे पास इमाम पे फरमेंदे ने जेड़ी ओ उठा खड़ के अपने दिल च तय कीती है नंगा हल, या उस गल दा खुदा वाकिफ है, या फिर तू जानदा है, या फिर अली जानदा है। अजा तक इंदी थोड़ी वही जान इको थोड़ी जी वद ऐसा, उस दिल च कीती हुई गाल को या तू जानदा है, या खुदा जानदा है, या मैं अली जानदा। इमाम दी आवाज़ पे आंदी जेड़ी कीती ने उठा खड़ के अपने दिल च गल, मैं अली पे आदा तैं गलत कीती, तैं उठा खड़ के जेड़ी गाल कीती है ओ तैं गाल गलत कीती है, मैं अली पे आदा। अगर ता उसे गलते हुन भी तू कायम है
मैं तेकों इथाई ते होने आजमेना अदले इमाम देखने नजफदा वाली अली प्याद है जेड़ी उठा खड़क कीती है ये होने इथाई अगर तो ऊंगा हलते कायम है इससे मजमे दे सामने अली तेको होने आजमेना है अगर तू पछता में अली माफ करेगा आसाके नहीं सही मैं ता उससे गलते कायम हाँ ते मैं को आजमाओ मजमा हैरान होगी अभी अली नाल मुकाबला पे कर दे अली को खड़ा दे भी तो आधे जितना इल्म मैं रख दा ते वत अली को खड़ा दे मैं को आजमाओ अली नाल चैलेंज पिया करेंदे जर ऐसा के मौला मजमे दे सामने आजमाओ किताब लिख दे नजफ दे वाली अली ने इवें हाथ बुलंद किया वत इं हाथ वापस किया अली दी मुठ घुटी हुई आई नजफ दे वाली अली पिया फरमेंदे दस हा मेरे हाथ च क्या है जड़े मेरे नाल नाल चलदे आंदे ने उन्होंने लुत्ता सी के उबदार शाह क्या पढ़ रहे है इमाम ने फरमाया दस हा मेरे हाथ च क्या परेशान हो गए मौला ने फरमाया दस हा क्या है आदे मौला दसे ना मगर मैं परेशान इस वास्ते हो गया एडी वडी बुलंदी तू तुसा ए शायद चाही कीवें आदे मौला तो आदे हाथी छे अंडा फुलां पहाड़ दी चोटी तो तुसा चाया है ते हुण थोड़े हाथ चो अंडा मौजूद है जरूर पढ़ो मोहम्मद वाले तवज्जो है मेरे पास बस मु कहना पिया मौला फुलां परिंदे दा अंडा है तुसा चाया है फुलां पहाड़ दी चोटी तो ते ए हुण थोड़े हाथ च उभो अंडा मौजूद सदी की मां सच्चाई मां इमाम ने मुठ खोली फरमाया ठीक वजह जिस पहाड़ तो आखी में उठाऊ जाए जिस परिंदे दा आखी उसे परिंदे दा अंडा इमाम दी ये गल करनी है मजमा ही में परेशान होया जी मैं हुण परेशान हो मैं थोड़ी हुणे हुणे परेशानी दूर न करा तो फिर मैं सही आदि ने इमाम ने जल एक गल की थी ये बंदा खुश होया आदे मौला बात मैं बुझ भी जाए तुहाडा और मेरा इलम बराबर है हुण जेदा हाथ थले रहा मैं सैयद नु रुक लगी सी आदे मौला करो मजमे वाले पासे मुंह करो ऐलान तुहाडा और मेरा इलम बराबर है सैयद दी आवाज आंदी है बकवास बंद कर इलम बराबर ता थी सी जिथो मैं अली अंडा चाहे तू थाई रख जा इलम बराबर ता हो सी जिथू मैं अली अंडा चाहे अद एक कम मेरे कोल इमाम ने फरमाया फिर जाहिल याद रख लुत्फ आसी बिस्तर ते सुते पे मेरा जुमला याद आया सकून आसी इमाम ने फरमाया फिर मजमे अल मैं नहीं तू ऐलान कर जिथू तक तैदा इलम वेंदा है उथू तक अली दा हाथ वेंदा है उथू तक अली दा हाथ अली दा ऐसा बन तिन पेशवा मौला ने बड़े खूबसूरत दिते जिन्हां दी दुनिया ते भी हकूमत है आखरत च भी हकूमत है जिंदे जींदे भी अली दे मत्थे ते मर वञण दे बाद भी कब्र च भी अली दे मत्थे फिर ऐसा ना बन कि जिथू मौला रोक देन एक पैगाम होंदा ते मैं देवां चाह ते बस इथे ही मसाइब दी सत्तर हुण तुसां बेशक ना बोलो कोई बात नहीं तेरा ते मेरा नजफ दवाली अली पे आद है सादे मनन वाला बे नमाजी नहीं होंदा नौजवान दा हक बनदा है नमाज पढ़ना उन्नी रमजान करीब है हर शिया और सुन्नी ने पता है जल इमाम नु जरब लगे इमाम घर है इमाम मस्जिद च मुसल्ले हालत सजदे च इमाम नु जरब फिर कैसा मनन वाला है पेशवा मस्जिद च शहीद भी होंदे ते मनन वाला मस्जिद गया ही कदी ना हो कोशिश की थी कर पांच वक्त अल्लाह ने नमाज
वाजिब कीती है हर अज़ादार दा हक बनदा। मैं आदराना मातमी उभो सोना लगदा है जिहड़ा नमाजी होवे, नमाजी उभो सोना लगदा है जिहड़ा मातमी होवे। इस तो वधी क्या चाहना है कि बंदा नमाजी होवे तो शबीर दा मातमी होवे। इसे दा नाम जिंदगी है। चार मकाम हुण भी ऐसे मौला तुम दुआ पे करदा करीम अल्लाह सारे को चौड़ा दा जवार बनावे जेड़े जवार बैठे मेरी गवाही दे सन। अज भी चार मकाम ऐसे जिथा चंद दुख पढ़ना मन है। बस तेरी थोड़ी जी है निकली तो मैं मिंबर छोड़ दे सा। ये चार मकाम दस के मैं सलाम कर वैसा। किबला पहला मकाम उस बीबी दी कबर जेरी पुत्र नुआ दिए सजाद मेरी खबर धूप ते बड़ा सुभान सुभान अल्लाह बचड़ा मेरी खबर धूप ते। इस बीबी दा फरमान है मेरे जवारो मेरी जरी ते आके हर दुख पढ़ो एलियस घर न पढ़ो। दूसरा मकाम इससे शहनशाह दिन पर चल दिन नजफ अशरफ अली शहनशाह रोजा है निकला सी मातमी दी। एरा वड़ा शुजात आला इमाम एरा वड़ा बहादुर इमाम पे फरमेंदे हो मेरे जवारो मेरी जरी ते आके हर दुख पढ़ो मेरी धी दी कैद ना पढ़ो। मैं अली हर दुख बर्दाश करदा मैंने धी दी कैद बर्दाश। तीसरा मकाम करबला मौला सखी अबल अब्बास वफादा परवरदिगार पे फरमेंदे मेरे जवारा मेरी जरी ते आके हर दुख पढ़ो मासूमा दी तसल्ली। एक सैयद करबला गए इमाम हुसैन बादशाह दा भिरा सखी अबल अब्बास दी जरी नाल पानी ए जवार गवाही दे सने पानी हर कह को नहीं देंदे। सैयद खास है उन तले ले गए उस पानी दी जियारत की उस खुदाम नु मिन्नत की मैं सैयदा पाकिस्तान तो आया मैं तेरे नाल वादा करदा मैं पानी आप न पीसा कुछ घुट पानी दे। उस अके भर गए उहदे कोल सैयद कोल छोटी जिही इक मशक आई उस ओ मशक भरी जेड़ा मामा दियाँ जो होलियाँ चू आजादार है सैयद मशक चई ते शाम टुर पिया। शाम च बन के हुसैन दी कन्ना जख्मी आली धी दी खबर ते रख के सैयद रो रो के पिया दे करबला च घिनाया आबास भेजे। पानी वास्ते भेजा भी ना ते दरिया दी मन ते सम गया ए घिन पानी अब्बास भेजाए। दरजात बुलंद में नागा नसीम अब्बास दे कैसे कैसे लोग चले गए वो फरमेंदे रहने चाचे ते भतरीजी दी अजीब किस्मत करबला दे मैदान जने शबीर धी कुचाए ना ते मैदान दे दरिया दी मन ते चाचे को डिठा सो रो के फरमेंदे बस यो आखरी वेले चाचे धी को डिठा धी चाचे को डिठा वो को शाम खा गए वो मन दरिया ते सुभान अल्लाह हो गए मेरे हिस्से दे आंसू। चौथा मकाम इठाऊ एक बैन पिया करदा हुसैन बादशाह दा रोजा मजलूम करबला खां गरीब करबला खां रईस करबला खां एदा वाला रईस पिया फरमेंदे मेरी जरी ते आके हर दुख पढ़ो अली अकबर न पढ़ो। मैं आदा जड़ा सुन के बर्दाश्त नहीं करदा रब जाने कठी की में हो सैस। सोने पुत्र नू बुलायस अकबर आ मैं तेरी तैयारी करावा। हुसैन अकबर नू इजाजत बड़ी औखी दीती है
ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਯਾਦ ਆ ਕੇ ਪੜ੍ਹਦਾ ਤੇ ਇੱਥੋਂ ਵਿਣ ਪਿਆ ਕਰਦਾ। ਬਾਬੇ ਦੇ ਕੋਲ ਆ ਕੇ ਅਕਬਰ ਖੜਾ ਪੁੱਛਦਾ, ਬਾਬਾ ਮਾਲੀ ਬਾਗ ਲਾਵੇਂ ਸਾਰੇ ਬੂਟੇ ਪਰਵਾਨ ਚੜ੍ਹਦੇ। ਸੈਯਦਾ ਦੇ, ਨਹੀਂ ਅਕਬਰ, ਕੋਈ ਬੂਟਾ ਪਰਵਾਨ ਨਹੀਂ ਚੜ੍ਹਦਾ। ਐਂ ਬਾਬਾ ਵਤ ਮਾਲੀ ਦੀ ਕਿਵੇਂ ਗੁਜ਼ਰਦੀ ਹੈ? ਸੈਯਦਾ ਦੇ, ਜਿਵੇਂ ਨਿਭੇ ਨਿਭਾ ਛੜੇ ਦੇ ਆਦੇ ਬਾਬਾ ਮੈਨੂੰ ਮੌਤ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ, ਜਿਵੇਂ ਨਿਭੇ ਵਧਾ ਨਿਭਾਵੇਂ। ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ, ਅਬਾਸ ਵੰਨ ਘੋੜਾ ਖੋਲਾ, ਮੈਂ ਉਕ ਟੋਰਾਂ ਜਿਹਦੇ ਬਾਅਦ ਵਤ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਟੁਰ ਸਕਣਾ, ਹਾਇਓ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਥੀ ਪਵਾਂ, ਹੁਕਮ ਹੈ ਮੌਲਾ ਦਾ। ਅਬਾਸ ਟੁਰ ਪਏ, ਰੋਂਦਾ ਵਧੇ ਤੇ ਆਧਾ ਵਧੇ, ਅਬਾਸ ਤੇਰੀ ਸ਼ੁਜਾਤ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਫਾਇਦਾ, ਤੂੰ ਜੀਂਦਾ ਹੋਵੇਂ ਅਕਬਰ ਮੌਤ ਦੇ ਪਾਸੇ। ਘੋੜਾ ਖੋਲ ਕੇ ਵਾਪਸ ਵੱਲੇ ਮੰਜ਼ਰ ਦੇ, ਕਿੱਥੋਂ ਵਹਿਣ ਪਿਆ ਕਰਦਾ। ਅਬਾਸ ਦਾ ਹੱਥ ਰਕਾਬ ਵਿੱਚ, ਸ਼ਬੀਰ ਦਾ ਹੱਥ ਰਕਾਬ ਵਿੱਚ, ਅਬਾਸ ਦਾ ਹੱਥ ਵਾਗ ਵਿੱਚ। ਬਜ਼ੁਰਗ ਇਵੇਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ, ਜੋ ਅਬਾਸ ਖੜਾ ਦੇਖਦਾ ਹਾ 9 ਲੱਖ ਦੋ, ਸ਼ਬੀਰ ਖੜਾ ਦੇਖਦਾ ਹਾ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਲਾਂਦੀ ਮਸਤੋ। ਰੋਂਦਾ ਹੁਸੈਨ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਚੜਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ। ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਨਾਬ ਜ਼ਾਕਰ ਅਲੇ ਬੈਦ ਬਾਰੇ ਅਲ ਸਾਹਿਬ, ਜਨਾਬ ਜ਼ਾਕਰ ਖਾਨ ਸ਼ਮਸ ਖਾਨ ਆ ਮੁਰਾਦ ਅਲਾ, ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜ਼ਾਕਰ ਅਲੇ ਬੈਦ ਕਾਰੀ ਅਲ ਕਸੈਦ, ਜਨਾਬ ਜ਼ਾਕਰ ਮਲਕ ਜ਼ੈਦ ਬਰਾ ਆ ਮੁਰਾਦ ਅਲਾ, ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਨਾਬ ਜ਼ਾਕਰ ਦੁਰੇ ਆਬਾਸ ਨਿਆਜ਼ੀ ਆਫ ਚਕਵਾਲ, ਔਰ ਹਰਫ ਆਕਰ ਜਨਾਬ ਜ਼ਾਕਰ ਜ਼ੈਨ ਅਬਾਸ ਜੀਵਨ ਸਾਹਿਬ ਆਫ ਡਸਕਾ। ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਨਾਬ ਜ਼ਾਕਰ ਖਾਨ ਸ਼ਮਸ ਖਾਨ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿਰਰਹਿਮਾਨਿਰਰਹੀਮ ਬਿਹਕੇ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿਰਰਹਿਮਾਨਿਰਰਹੀਮ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਕੁੱਲ ਵਲੀ ਕਲ ਹੁਜਤ ਇਬਨ ਅਲਹਸਨ ਅਸਕਰੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਸਲਵਾਤੁਕਾ ਅਲੈਹਿ ਵਾਲਾ ਬਈ ਫੀ ਹਾਜ਼ੀ ਸਾਤਿ ਵਫੀ ਕੁੱਲ ਸਾਤ ਮਿਨ ਸਾਤ ਲੈਲ ਵਨਹਾਰ ولیم و حفظم و قائدم و ناصرم و دلیلم و عینن حتی تسکنہ و رزقاتہ و تمتعو فیہا طویلا بسم اللہ الرحمن الرحیم بحق بسم اللہ الرحمن الرحیم یا حیو یا قیوم یا رب ذو الجلال والاکرام فسیکفیکم اللہ السمیع العلیم بحق یا بخیلیوہا یا قاہر العدو ہے یا والی الولی
या मजहर अलअजाइब या मुर्तजा अली अलैहिस्सलाम आदरिकनी बेहक्के मौला अमीर अल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका बेहक्के मोहम्मद व आल मोहम्मद मालिक बहरा रमजानुल मुबारक दवास्तई मजलिस समातम दीवार सैन दवास्तई बानियान द खर्च खराजात लंगर नियाज सफ़े आजाद इतमाम मोमिनीन ते मोमिनात दा आराम छोड़ के सफ़ ते टोराया ज़ाकरीन उदाम दा पढ़िया और पढ़ना मैं हकीर दे मुख्तसर दे अल्फाज मजलिस समातम दीवार सैन दा वास्ता अपनी बरगह आलिए इबादत अन शुमार फरमा करीम अल्लाह बमय में हकीर दे जितने दर्रे मोहम्मद वाले मोहम्मद चल आयन अंबिया दियां सफ़ेच बह के हाथ बुलंद की बैठे मालिक चौदह दवास तई इन सारिया दिया झोलियां पुर फरमा बानिया मैलस बाबा जिले शादी मालिक उन्होंने हयाती दराज फरमा मालिक उन्होंने जितने मरहूमेन टुर गए जी मैं मजलस पढ़सा इस दा सवाब पांच बारह चौदह दी तू फैलो करके बाबा दिल शाह मरहुमीन दे नामे अमाल च दर्ज फरमा सैयद बादशाह जितने मरहुमीन टुर गए दर्जात बुलंद फरमा अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका बेहक्के मोहम्मद वाले मोहम्मद दिकर पाक दी कबूलियत वास्ते सलवात अच्छा ये चार पांच बंदिया वास्ते अल्लाह कुरान चो एडी तकलीफ कीती है मालिक प्यादे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकातु युसल्लून अला नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लमु तस्लीमा अल्लाहुम्म सल्लि अला मुहम्मद पता नहीं राज की है जद ही अल्लाह कुरान इच कोई नेक अमल दा हुक्म दिता है हर बंदे नाल गल नस कीती आख्या सीमान आलियो तुसा ही पढ़ो अल्लाहुम्मा सल्ले अला बादशाह दीनो दुनिया निगेबान शरीयत दे खत्मी है मर्दवत निगराने अदादारी है शबीर यानी मौला इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम दे ज़हूर व सलामती वस्ते सलवात पाक और तैर मकाम ते मलके कहुनैन शहजादी है दूसरा सदीक़े आलमीन शाफी है मैशर यानी दिकर दीवार सैन दिया मत दे अखी बंद करके सलवात रब करीम दे मालिकुल मुल्क दे हकीकी बादशाह दे जय करीम दे अज़ीम अल्लाह साढ़े ते पहला एहसान कीते कि सन इंसानी शक्ल अदा फरमाई चलो ठीक है जो त्रै बंदे इस गल ते राज़ी जो अल्लाह ठीक कीते अगली गल कर दें टाइम ही थोड़े पढ़ने ही बिल्कुल थोड़े रोज़ा छोड़न दे बाद कितना एक बंदा पढ़ सकदे ओ करीम का दूजा एहसान बड़ी जल्दी नाल दे इंसान बनावन दे बाद मुसलमाना दे घर पैदा फरमाए चौके बंदे बाबा नकीशा की दुआ करे भाई नवेद पैर जाकर दी ज़ियारत सवाब है
बिल्कुल करो मेरे बड़े इज्जाले मेरा मालिक मजीद वक्त बुलंद फरमावे। मैं इन्हों का भी नौकर हाँ तो तुहाड़ियां जुतियां का नौकर हाँ, मोमन का बड़ा मकाम है। मालिक तुहाड़ी जिंदगी दराज फरमावे। कोशिश की करो कोई भी पढ़ता पे ना जाकर ना वेखो, जिक्र वेखो या जिक्र दे वारस वेखो। अगर कुछ लेना चाहते हो तो बदतमीज़ वाला अकीदा रख के वेखो पढ़ता की पे, क्या जो कुछ पढ़ गए कुरान हदीस है या कोई ना कोलो तो नहीं गल्ला कर गया। अल्लाह हो अकबर। घर द बंदा हो या बाहर द हो जाकर इमाम हुसैन समझ के इज्जत भी करो और जिक्र भी उसकी जबानी कलम सुनो। मैं दो अल्लाह के शुक्रिया अदा की दिन मालिक का पहला एहसान जाए इंसान बनाया, दूजा एहसान जाए मुसलमाना के घर पैदा फरमाए। बाबा गुलाम बादशाह जी अजे ताई ढेर सारे बंदे नहीं, उन्हें सिर ही नहीं हिलाया। तीजा एहसान एडा वड्डे, चलो अल्लाह इंसान नूं अशरफुल मखलूकात बनाए, सारिया मखलूकों का सरदार बनाए। सारिया मखलूकों तो तले वाली मखलूकों वेखो, कुत्ते वेखो, सूर नूं वेखो, नजसुल ऐन है, वो भी करीम का शुक्रिया अदा कर दे। मालिक तेरी मेहरबानी कुत्ता आदा है, मैंने कुत्ता बना दी सूर न बनाया। तेरे बंदे सर हिला सकते हो, सूर की आवाज आती मेरा ला तेरी मेहरबानी मैंने इस हाल च रखी, मैं सूर हाँ मैंने दुश्मन अली न बनाया। चल हाथ करीम थोड़ी सोच तो भी मैं थोड़ा पढ़ना है। तो इंसान जरा अशरफुल मखलूकात है ओ बात शुक्रिये ते सिर भी ना हलावे तो अपना नसीब है। ते अल्लाह कले सलीम अता फरमाई। त्रीजा एहसान एडा वड्डा मलिक साहिब तवज्जो करे, सुन्नी शिया समायत पूरी कौम सजदा शुक्र ने सर रखे, इक्को सजदा अदा कर दी हुई मर जावे। अल्लाह करीम दा एक एहसान नहीं लांदा जड़ा उस इमरान दा पुत्र इमाम अता फरमाया। हाथ इमाम का सदका शाला कभी किसी कमीने का मोहताज ना होकर बोला। अगली बात हूँ आ गई है बाबा नकी शाह जी, मैं दो चार गल्ला चौखिया कड़विया करना चाहना, चलो कल नू ना सदे पाक बीबी के सामने सुरखरू होने वास्ते। माए रमजान पे चलते कैसा इमाम, वो इमाम जिंदी मुहब्बत के नतीजे अल्लाह जन्नत बना छड़ी है, जेड़े खुश हो जन्नत वाजिब हो गई है। ओ इमाम जिंदे नाल बुग्ज़ दे नतीजे च अल्लाह जहन्नम बना छड़ी है, अल्लाह दी खुली रहमत नूं आखना पे या अली अगर तेरा दुश्मन जमाने ते ना होंदा अल्लाह जहन्नम बनावणी कोई ना आई। जिंदगी दे राज कौन अली आखिरी बंदे ते तवज्जो, कुछ बंदे हनेरे ते बैठे नजर नहीं आ रहा। मेरा ख्याल हुण नारा पिछों होना चाहिए जेड़े बंदे रोजेदार हो सन, कौन अली हैदरी यारी सन। मैं क्या गल का इंतजार करे, गल तो पता लगना है कितने रोजेदार ते नमाजी बैठे न। कौन अली, ओ अली बादशाह जेड़ा मिंबर पाक ते बह के फरमा रहे ना, ओ दुनिया वालों मैं अली दो चीजा बड़िया पसंद ने। हुण सुन के जेड़े सिर हलाया पता लग मजना रोजेदार है या नहीं। केड़िया केड़िया मौला मेरे कैनात फरमा रहे ओ मेरे मनन आलियो मैं अलीन हार दे रोजे बड़े पसंद ने। अल्लाह अकबर। चल रोजेदार बोल पौन और पो दिया नमाजा बड़िया पसंद, मतलब गुलाम रसूल अगर जे मुर्शद नु हार दे रोजे पसंद हो ते मुरीद साहब फजीलत अमीर सुन के भी सिर ना हलन अपना नसीबे। तो मुर्शद आखे मेरा अल्लाह गर्मी वधा, ते मुरीद साहब चेत्र दे रोजे च आखण मेरा अल्लाह कदा ही बदली सामने ले जा। बंदे सवाल किया मौला ये दसो जे तुस गर्मी की दुआ मंगदे हो चौखा रोजा तंग करे, मौला फरमाया जितनी गर्मी वधी वैसी रोजे का सवाब बदला वैसी। जितना रोजेदार तकलीफ है चोसी उतना सवाब वधसी, उतनी मार्फत वधसी, उतनी आसे पासे वाले लोगों नाल मुहब्बत वधदी वैसी। अगली बात चलो बड़ी जल्दी नाल एक छोटा जहा मैसेज देना चाहना। ये रोजे अल्लाह मुसलमाना ते फर्ज किए सारे बोले मेरे नाल, नहीं मैं नहीं मनता मुसलमाना ते फर्ज किए या कि सुनिए ते फर्ज किए, नहीं मैं नहीं मनता शिया ते फर्ज किए ना। करो सवाल शम्मत सबास रोजे किस ते फर्ज, बोलो या ना बोलो। एक मैसेज तो बाद एक जुमला मसाहिब का बाबा जी राजी रवे
किस बंदे थे अल्लाह रोजे फर्ज किए? पूछिए ना मालिक को, अगर कुरान सुन के बोल सकते हो तो मैं कह चपना। बाबा जी दुआ करेंगे तुम आप जुम्मे तकरीरें चाहते हो जो कुरान की आयत मौलवी शुरू करे या जाकर तो मजमा शाह लै वेंदा हो सकता है मेरे को ना पूछे चाह। यार कोशिश की करो, अगर पढ़ना नहीं तो बस जाकर मौलवी वाइज को सुनिया करो। रमजान चलता पे, मौला अमीर फरमा रहे मैं हार दे रोजे तो बहुत ही नमाज बड़ी पसंद है। तो जरा बंदा हूँ चेतर दे ना रखे तो दावा करे मैं मौला अमीर अल मोमिनीन नू मंदा। मैंने अल्लाह ये दस रोजे केड़े बंदे ते फर्ज हैं? मैं आदार रोजे भावे सुन्नी होवे शिया होवे जेड़ा मसलक उस रोजे उस बंदे ते वाजब नो जिस दे दिल च मोहब्बत अली है। अल्लाह अकबर, हायदरी अली अलैहिस्सलाम। दावा बिगैर दलील दे बिखार। अल्लाह दा कुरान मालिक फरमा रहे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम। आए ईमान आलियों तो आते रोजे फर्ज कीते गए। बाबे ने बैठन तईद कर सन। हुण अगली बात है, ईमान आला कौन हो सकता है जिहड़ा कुल ईमान नूं मंदा होवे? थोड़े थोड़े मेरे नाल बोले, कुल ईमान कौन? जंगे खंदक पाक नबी मौला अली दी मुकम्मल तैयारी कराई दुनिया वेखण आली सामने उमर इब्ने अब्दुवाद अल्लाह दी कुली रहमत इंसा खां जिहड़े बोल सकदे ओ नबी जरा अल्लाह के हुक्म के बगैर अपने लबान हरकत ही नहीं देता या कूची लबान हरकत दे के फरमा रहे ओ दुनिया वालों जिस कुल ईमान वेखना मेरा फिरा आली जा रहे जिंदगी दराज होवे हैदरी। कुल दे कुल ईमान कुल दे कुल कुफर दे मुकाबले जा रहे। पता लगा कुल ईमान कौन है? मौला अमीर अल मोमिनीन। तो ईमान अलग कौन होता जेड़ा अमीर अल मोमिनीन नू मंदा होवे तो रोज़े किते ते फर्ज किए गए। जेड़ा ईमान आला होवे तो नमाज, जेड़ा ईमान आला होवे तो दरूद। बोलो यार ईमान आला होवे तो जेड़ा बंदा दरूद की फजीलत सुन के या अमीर की फजीलत सुन के सिर ना लावे वो कौन हो सकता है? कोशिश करो मेरे नाल, थोड़ा थोड़ा सिर चलाओ। चलो नहीं उस्ताद मोहतरमा दिन बंदा आया हिमायत हुसैन वास्ते मजलसे, सिर नहीं सलदा बिल्कुल ना हलावे, जबान नहीं सलदी ना हलावे, हाथ नहीं सलदा नाल रखे। इमाम जमाना दे सामने बैठा इमाम वे दे पैन हलदा नहीं सी हलेंदा नहीं पिया, हाथ चींदा नहीं सी चैंदा नहीं पिया। मासूम फरमा रहे बंदा जिदा हाथ चैंदा है ओदे हाथ दियां लकीरां अल्लाह दे हबीब दे सामने वेंदियां ना। अल्लाह दी कुली रहमत वाला दी हो अल्लाह दे मलाइको जल्दी करो मेरे हुसैन दे जिक्र च हाथ चाई बैठे, अगर कोई गमी है तो खुशी तब्दील कर दे हो। चल जिंदगी दराज होवे हैदरी। या अली रोजे अली वालियां ते वाजब पता लगा कुरान दी रूह नाल। ते अली बादशाह के आखर मेरे मन वाले हो मैं हार दे बड़े पसंद ते बहुत ही नमाज बड़ी पसंद। तो जेडे बंदे दावा करना है मने अमीर अल मोमिनीन नूं इत्थों उतां उतां मनण दा कोई फायदा नहीं। इत्थों मनसो किरदार नाल अली आला मनसो। बाबे जी पढ़ते बयान ता अली बादशाह अक्सर रस्ता दियो मेरा मुहिब्बियां दा। छोटी जी बात ते इक जुमला मसाइब दा। कूफे दा शायर मौला अमीर अल मोमिनीन खिताब फरमा रहा है, बंदा खड़ा हो गया। खड़ा होया तो बंदे आख्या मौला मैं तुहानूं बड़ा मंदा। तवज्जा करे छोटी जी बात, मैं तुहानूं बड़ा मंदा। मौला अमीर अल मोमिनीन फरमाया चुप कर मजमा सुनदा पे तू कोई नहीं मंदा, जे कोई जागदा बैठे तो आखरी बंदे की कोशिश करो। दूजे दिन बाद तो उस दावा कीता मौला मैं बहु मंदा, मौला फरमाया तू कोई नहीं मंदा। तीजे दिन उस दावा कीता जोर दी नमाज दे बाद मौला के चलो आ थोड़ा जिहा सफर कर दिया तेरे मनण दी बात सामने आ वे सी। आ जेड़े सगो उतां उतां मंदे हो अमीर अल मोमिनीन नूं। अच्छा चांदा साहबा नाल ओ दावेदार मुहिब जरा दावा पे करदा मैं मंदा, जिमें असी आ सीने त्यात रख के आज मनते हाँ मगर रोजा चेतर का भी नहीं रखना। मौला न मनते हाँ, मेरा ख्याल है मौला ना असी नहीं मनते, मौला सन मन गए थोड़ी जिंदगी दराज होवे। अच्छा दावेदार मुहिब ए सजे मोढ़े के पिछले पासे पिछे चांदा साहबा मौला अमीर अल मोमिनीन जा रहे कूफे दियाँ गलियाँ क्रॉस करते हुए कूफे दा शहर मुक्का है ते बारले कोने ते एक माई तंदूर बाली खली आई। यार जगिया ही मेरे नाल बोले थोड़ा जिहा, एक माई तंदूर बाली खली आई। मौला आख्या ओ दावेदार मुहिब जे मैन मंदे तो वाती दे छाल मार। बोले कोशिश करे दे छाल मार। मौला छाल मारा ते जल ना वैसा
हाय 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 मन्नण दी चास नहीं आ गई। इतनी कीती छाल मारा तो जल ना वैसा इसे दीवार दे दूजे पासे। मौला उस्माई ना क्या माई घर टूर जा तेरिया रोटियां जाना थाली जाने जरा कैनात नू रिज़्क़ तकसीम करदा। माई घर टूर गई रोटियां पहुंच गई दूजे पासे एक मौला दे ए दिलू मन वाला बंदा हा उत्तो दावा करने वाला नहीं इतो मंदा हा ओ खलोता हा मजदूरी करदा यानी इंच आखन गारे विच खलोता हा। उदो सुनिया जो मौला आके चाल मार ते मुरीद साहब आदे पैर जो मैं सड़ बैसा मनना अलीन तवा तो अग तू डरना जोड़ नहीं ओ सोचिया नहीं जिमें ओ गारे नाल पैर भरे आ सुधु छाल मारिए तंदूर दे विच आ पे है जगे लुत्फा सी विच आ पे। मौला आखे ओ दावेदार मुहिब जल्दी कर अपने हाथ नाल इहदा मूह बंद कर जिहड़े लुत्फ लै रहे हो आप मुंह बंद किया समौला क्या वो सफर करिए अगर टुर गए बाबा दिले शाह की दुआ करे जोर दे टाइम गए मगरब दे टाइम तो थोड़े जे पहले वापस मुड़े चलते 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 जदा तंदूर दे कोल आए ना मेरे कहना तुम हौली गल सुन दे हो जे बोल सकते हो हम जे बंदे का हाथ खैरा तू खाली रह गया वह अपना नसीबे तंदूर दे कोल आए तो दावेदार मुहे पीछे पीछे नाल बयां दई मौला आख्या अपने हाथ नाल ढकना खोल अल्लाह अकबर आदे मौला ढकना की करना है खोल के वो तो हुण सड़ गया उसी कदी नहीं होती जबान ते तुहाडा सी ना ही सुनिया वो तो सड़ गया होना है साह हो गई होनी है। मौला फरमाया ओ कमलिया ते झलिया जिन्ना सन दिलों मने वो अग दे मोहताज नहीं अग वो ना दी मोहताज है कोई बंदा है दस सकता हूं जो ना बोलिया मैं ओदे कोलो पुछना है ढकना दावेदार मुहिब खोलिया ते अंदर की हाई तंदूर दे अंदर ओ मुहिबे अली तिलावत कुरान पे करदा हा अल्लाह अकबर या अली अलैहिस्सलाम ओ जेड़ा दिलू मंदा हा जेड़ा सग तूता मंदा ओ प्यादा सड़ गया उसी तिलावत प्या करदा मौला अमीर अल मोमिनीन वेख्या उस बंदे ज़ियारत कीती मौला दे चेहरे दी ज़ियारत करके आदा या अली अगर एक लाजा ना आओ हा तो मैं सर्दी होंदी आई एडी ठंडी हो गई आई मोहब्बत अली विच अग कोशिश कर इस तो तले तले मन उत्ता मनण दा कोई फायदा नहीं ये अली द सिंह है तो रोजेदार भी हो नमाजी भी रोजा भी कैम कर नमाज भी कैम कर इससे नमाज दी खातर इससे अली दियाँ धीं रुल गई अल्लाह कोशिश करें एक वैन तो मेम्बर भाइयों के हवाले या नमाज आई जड़ी औखी बची गई इस नमाज दी खातर इस घराने दे अमीर भी मातमी हो टुकड़े छा गए अल्लाह मेरे पास भी कहे बंदे आंदे जांदे रा सुन एक गल करनी है ते एक वैन करना तू सब बेतवज्जी नहीं करनी हो सकदा है किसी दे पास नाल दीगर दा रात बैठा रोंदा अल्लाह अकबर ते वैन करके आंखे चा बंदे खुदा जो कुछ जाकर पिया पढ़ दे कदी तोए कुछ दे डिठे होंदे इंज ना करे हां बतन वाले चार अमीर आन इस घराने दे अमीर तो सारे ही आना पहला अमीर अली अमीर अल मोमिनीन दूजा अमीर हसन अमीर जिन्ना समझ आए हाय नहीं निकल गई ए देर लगती हुसैन रोवन वास्ते कोशिश कर सी तू मार्फत नाल जोड़ा है मैं हिक्का बहन करे समय मर माही दे हवाले तीजा अमीर इस घराने का सुन के तेरी हाय निकल वैसी तीजा अमीर आई इस हसन का बेटा अमीर कासम जे नहीं रोवन आता सर जिका कर चौथा अमीर इस घराने का हाई अमीर मुस्लिम शाला हाय कबूल हो गई शाला नबी दी धीर आदी हो गई हो सुनिश्चित शाला अपने दुख च न रोवे पहला अमीर अमीर अल मोमिनीन के कीता नाने दे उमतियां नबी 63 साल आधे टुर गए हो मेरे उमतियों दो चीजा छोड़ के जा रहे हैं एक कुरान एक मेरी अहले बैत दुआ नाल प्यार करे अमीर उसी जंदी हाय नासी नबी जो आखे दुआ नाल प्यार करे कुरान पढ़ पढ़ के औलाद नो ज़बा करे अल्लामान अल्लामान शाला जिंदगी दराज होवी मालिक शरादी बादशाह दे दरजात बुलंद फरमावे
इन्होंने वेहड़े सादा आबाद और शाद फरमावे जितने सैयद बैठे माफी दिवे में एक वैन। अच्छा पहला अमीर अल मोमिनीन मातमियो जन मुसल्ले ते नमाजियां ज़बा कीते इधर रोल आई हरामी दाजिस आके मारे अमीर अल मोमिनीन दे सर। अच्छा पहला अमीर है जिंदे सर ते धीया पट्टियां बन बन के पुछ दियां रही बाबा ए दस कूफे आलियां क्यों तेन मारे है बाबा तेरा जुर्म केड़ा हा वैन करी कोशिश करी। दूजा अमीर चलो जिस इत नहीं हाय की अगले ते हाय करे सी दूजा अमीर इस घराने दा इसे अली दा बेटा है जिंदा ना अमीर हसन राम दयाने वाले अमीरी ना जना में कोशिश करे हाय करे अमीर हसन नाने दया उमतियां इतना मारे जो बहना सत्तर तीर झिंगे अलजमतुल्ला इसे हसन दा जनाजा गया है नाने कोल तो नाने दे उमतियां इतने तीर मारे बिना जनाजा जाके वापस तुरवाए अलमा वाला आबास खड़ नहीं सकिया दौड़ पे आए ओ बहन जड़ी सामने खड़ के कदी ना सोली ओदे सामने आके आदा बहन आज तलवार देनी है समझे राम जाने आलिया समझे जुमला बीबी इन भिना दी दाड़ी ते हाथ रखे ढाई मार करो क्या दिए गाजी मदीना अमन दी जाए बिरा हसन नु दफन करायो बंदा वेखना जेड़ा है ना करे हसन नु दफन करायो उसने कदमा ते जान के आदे पैर लगदे ने तीर जनाजे ते अल्लमान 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 फरमाया सहबे वफाए पिया दूजी वार शहीद हो नहीं आज वतन ते हसन भिरा ए दूजा अमीर आई त्रीजा अमीर मातमी हो इस घर दा दो अमीरां दे जनाजे चाहे ने जे सुनना है की थी हौसले ना दो अमीरां दे जनाजे चाहे ने पहले दा पुत्रा चाहे दूजे अमीर दा जनाजा बबे है भाई जल्दी मैं गवेंड कर देवा दूजे अमीर दा जनाजा बिरामा चाहे त्रीजा राम जाने वाले ओ अमीर है जंदा जनाजा नहीं हुसैन गढ़ड़ी जा अल्लमान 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 शाला जिंदगी दराज होवे गढ़ड़ी जो चाहिए ओ मेरी मामा भेणा जदा हुसैन खैमे आया है ना कासम दी मां दी आवाज आई है हुसैन मेरे पुत्र वफा नहीं कीती आदन किवें बढ़ जाई होले होले आवाज आई है पुत्र दी लाश नहीं आई हुसैन गढ़ड़ी बजा के आदन कोल लाश दा महीनो अध मिलया अल्लमान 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 बड़ी जल्दी दे नाल ए त्रीजा अमीर आई जेंदा जनाजा नहीं गढ़ड़ी चा आए चौथा अमीर राम जाने वाले ईओ वेला आई निक्की जी जोड़ी दे बाजू पकड़ी वदा हा कूफे दिया गलियां हान दरवाजे बंद हो गया कदी उस बाजार कदी उस बाजार निक्की जी जोड़ी दा मुंह चमके आख्या बचना अरमाने आज गाली हो मातमी जवानो आदा दा निक्का निक्का पूरे वतन दूर इना दिमा मुसाफर तेरा घर कोई नहीं घर का चाना लगे राम ध्यान लियो जिवे चुमदा पियाई जोड़ी भूल गई है तवा दे पास देख आदन जे घर होना ते दुश्मन बेचार विचारे छोट वतन गया है अल्लाह राजी तो हे मछोटे पुत्र आयाती जी बाबा जी जिंदगी दराज होवे अगला वैन सुनो मैं बड़ी जल्दी दनार जिंदगी दराज होवे मुंह बैठा चुम दई तवा दरवाजा खोलिए आदि मैं भूल दिया या हुसैन दा सफीर छोटी औलाद आलो सही औलाद न रुआ मैं कोई नहीं समना आदन मेरी जिंदगी दी आखरी रात मैं मारिया बन सर्द याद रखे जिंदगी दरा लो भी है अयाती हो भी चुमदा बेजोड़ी मातमी
कल मार गया ये मौला वो निहरे कहती दी आवाज भैया ने न रुआ आज मेरा गाजी होवे मैं देखा कू भले किने मरे अंदर जिंदगी दा अलो भी बहरा है पहली तकबीर पढ़ी अल्लाह अकबर जी मैं सुत्ता पिया ही निके दिया खुलिए वड्डे बैठा ज बैठा है कल मार गया दे जा मोहम्मद बाबा जी बुलंद सलवात पढ़ो जिमें दरबार सुना है जिमें दरबार दोबारा सुने मजमा काफी है बुलंद सलवात पढ़ो साधु काल मोहम्मद फरमाते हैं वह बंदा वड्डा बद बख्त है जिहड़ा साडे खानदान ते कंजूसी नाल सलवात करता है मजमा काफी है बुलंद सलवात दुआ है मालिक साढ़े इस मुकदस मकाम ते टुराया और एक एक कदम इबादत शुमार फरमाए दुआ है मालिक बानियां दे रिज़्क इज़्ज़त बाग़त विच इज़ाफ़ा फरमावे दुआ है मालिक रहमान ते रहीम अल्लाह जिहड़े नेक हैशां लै के आयो पाक हुसैन दी पाक अम्मां थड़ी कबूल फरमा दुआ है मालिक रहमान ते रहीम अल्लाह जिहड़े मौन बे औलादन औलादन रहना दा लखां ते करोड़ां दी हिक्का दुआ है आमीन सारे आख्या है रहमान ते रहीम अल्लाह साढ़े बारहवें मौला दा ज़हूर जल फरमा इन्हां सारियां दुआवां दी कबूलियत वास्ते बाबा जी बुलंद सलवात माशाल्लाह तुस जीओ तुहाडे बचड़े जीवन मेरे तो बेहतर पढ़न वाले मेहमान जाकिर असी हर वक्त इतने थोड़े नौकर हाँ तो बिल्कुल थोड़े वक्त में दिल मेरा है मुकम्मल मजलिस बोलना उस बंदे मेरे नाल चंदा बोलन मेरे मुर्शिद अली चंगा लगता चंगी वो जबाना लगदियाँ जिड़िया जिक्र आले मोहम्मद बोलन उस जबान का कोई फायदा नहीं जी लंघर से बोलने तो मुड़ जिक्र च ना बोले जी करो बंदा सफर करके आया तो मुड़ जिक्र बात च ना बोले कहीं करे उस इबादत का कोई फायदा नहीं लो जी एक थोड़ी जी मिसाल बंदा घरों टुर वा मस्जिद नमाज पढ़ी जी बादशाह जी मेरी गल की तईद करिया है क्या दरवाजे ते बह बह के उनकी इबादत हो गई नहीं होंगी इवें बादशाहों का जिक्र है तुस अगर सफर करके आयो जाकर बोलना जिमें मरे अब सवाब है लो जी हूँ इन की सलवात पढ़ो जी मेरा आठ है चार सत्रह पढ़ के मवालियों के हान ठार दे मैं तो प्या इन दुश्मन से कर तबर्रा मैंने आधा कुरान आधे ऐलान करके अली दे दुश्मन से कर तबर्रा मैंने आधा कुरान आधे ऐलान करके तो मलंग शाह का फजैल पढ़ता है तो सुनना पौ सी बोलो यार वो कुछ नहीं होंदा मलंग शाह का फजैल पढ़ता तो सुनना पौ सी ध्यान करके मैं प्यादा नबी दे संगती
नबी दे संगती कदाने नसदे बाबा बादशाह जी मोहला पुत्रन दे इशार करी ते सैयद बड़ा मोराला सैयद जी मर्द कलंदर सैयद इस लोके दा है काजी जी नबी दे संगती कदाने नसदे जाफरी हाथ निशान फड़ के हुक्म दे वादे मुकर गए जेड़े बखन बखन दी जुबान करके शाबाश सुभान अल्लाह इना हत नहीं खैर भाई बादशाह हुसैन मेरे हिस्से की इबादत हो गई बस थोड़ा जहा होर पढ़ना जी तवज्जो है जी सारे खुश तबीयत हो जी बुलंद सलवात पढ़ो मैं पता लगे मैं हिदन हूं पढ़ थोड़ा जहा पढ़ना औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान निर्जीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर्रहीम बुलंद सलवात اشرف الانبیاء والمرسلین بلند صلوات حضا پیاز دیون دینا لطو کیتی اے ہاتھ امام دی زری نال معصوم जिदून दे नाल तू भाई तुसे मौला वक्त ज्यादा करी मौला मुलुक दा नाम वर्ज बानी मजलिस है बहुत साडे नालों भी चंगा पढ़ने वाला है जिदून दे नाल तू कीती है जेड़ा बदल देंदा तकदीर मेरा दिल एक मिट दी गुफ्तगू करके समझा के मलंग से रुपए पढ़ा किना बंदिया मौला अली बादशाह ते तरह तरह के सवाल किए किसे आख्या या अली मेरी पग ने पेश कितने किसे आख्या या अली मेरी दाढ़ी दे वाल कितने एक महफल विच भाई शरोज बंदा उठ सके या अली मेरे प्यू का की ना सुभान बंदा चौका सियाणा जे नजण ताई अपने प्यू दे नहीं पता मौला फरमाया थले बह जा तन तेरे हकीकी प्यू दे ना दस नहीं एक बंदा और उठ्या उस क्या मौला में की खाना है मौला फरमाया थले बह जा तैं खीर खावनी ओ हुण तो बोलो अब बंदे खीर दे थले ते सिर दे करोंदे आ हुण बोलो राम देने आयो तैं खीर खावनी आदम मैंने खावनी घर आया अपनी बीवी ना दा करमाइए की पकाई बीवी इंदे पास डेग के अंदी तने रात नु ना दस्या सुबह खीर पकावनी सुभान अल्लाह आदा मैं खीर ने खावनी मेरी अली नाल आदिए अया कर शर्म कर हक दा इमाम है हक दे इमाम नाल जिंदा नहीं लगदी मेरी अली नाल बीवियां दे पास टेक के आदी ओ जेदी इन्ना हाथ नहीं खैर भाई हाथ ही मांग दी जरी नड़ मासो मन भाई सुबहान अल्लाह कैमरे वाले चार बंदे मम्मी ताड़ी खला तो हूँ सर्दी भी कोई नहीं माशाल्लाह मौसम बड़ा प्यारा थे लेकिन वह कंजूसी की बैठे तो दो मिनट की तकलीफ करी मैं उन्होंने बंद का चेहरा भी वेखना उन्होंने सलाम करना मैं तू वाकई चुपता शहनशाह है तेन चुप तो नाज मैंने पाक बतूल के दरवाजे के नाज
ਜਿਦਿਓਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੂੰ ਕੀਤੀ ਏ ਜਿਹੜਾ ਬਦਲ ਦਿੰਦਾ ਤਕਦੀਰ ਜੈਕੂ ਰੱਬ ਦਾ ਪਾਪ ਕੁਲ ਤਫਸੀਰ ਬੀਵੀ ਇਹਦੇ ਪਾਸ ਡੇਕ ਆਦੀ ਉਹ ਮੁਲ ਦੁਨੀਦਾ ਤੇ ਅਜਾ ਵਖਾ ਕਈ ਬਦਾਲ ਜ਼ਮੀਰ ਜੇ ਪਿਓ ਹਸਨੈਨ ਦੇ ਉਹ ਆ ਕੇ ਆਏ ਵਾਤੀ ਖਾਵਣੀ ਪੌਤੀਆ कमाल है भाई बिस्मिल्लाह करा सुबहान अल्लाह भाई कमाल है भाई सुबहान अल्लाह भाई आले मोहम्मद थोड़े तराजी वंजन भाई आले मोहम्मद पढ़िए कसीदा जी लो जी जल्दी नाल एक कसीदा मुकम्मल ना पढ़दा जी अपने वक्त आले वीरन टाइम दुनिया ते जी ਮਿਸਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਟਾਈਮ ਮੁੱਖ ਵਈ ਸੀਗੀ ਇਹ ਜ਼ਾਕਰ ਮਸਕੀਨ ਮੇਰੇ ਅੱਗ ਬਦੁਆ ਨਾ ਕਰ ਇਹ ਸਫ਼ਰ ਬੜੇ ਕਿਸੇ ਮੁਲਤਾਨ ਵੰਜਣਾ ਕਿਸੇ ਚਕਵਾਲ ਵੰਜਣਾ ਜੀ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਨੂੰ ਜੀ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜੀ ਬੜੇ ਬੜੇ ਪੀਰ ਗੁਜ਼ਰੇ ਕਿਹਨਾਂ ਦੇ ਪੀਰਾਂ ਕੱਦਾਂ ਬਜਾਈਆਂ ਕਿਹਨਾਂ ਦੇ ਪੀਰਾਂ ਚੰਗਾ ਦਮ ਚੱਕੀਤਾ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਮੌਜਾ ਕੀਤਾ ਕਸੀਦੇ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਇਹ ਸੁਣਾ ਬਾਬਾ ਨਕੀ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਲਓ ਜੀ ਬੁਲੰਦ ਸਲਵਾਰ ਪੜ੍ਹ ਕਸੀਦੇ ਵਾਲੇ ਕੋਲ ਕਲੰਦਰ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ
हाड़ महीना तत्ता लगता डीगर नु सूरज रत्ता लगता है कौन हलाली है कौन हरामी है नारा लाया पता लगता है हो रे कोई ने घबरी गया की फायदा जाबिर सुल्तान दा की फायदा जेड़ी जिक्र अली विच ना बोले उस चबड़ जबान दा की फायदा हो बंदा सहीदा तो दूर होवे ऐलिन मनन दी का शर्ते जे प्यू दा पता जरूर होवे होर कोई ने अले जे होर कोई ने होर कोई ने अले जे होर कोई ने होर कोई ने अले जे होर कोई ने होर कोई ने अले फर्दे साने पढ़िए तवज्जो है जी अले जे और कोई नहीं रब सोहणा रहमान आदा है रब सोहणा रहमान आदा अज ताई कुरान है और कोई नहीं अले जे और कोई नहीं ये मेरे वास्ते जन्नत दा टिकट इस अली बादशाह दियां धीयां जंगल च रुल गई वाह भाई वाह दीन दी खातर इंज कै नबी दे पोत्र ने रुले जिवें अली बादशाह दियां धीयां रुलियां ना होया शाम ते ना रुलो ना अली बादशाह दियां धीयां सफर थक पै मुसाफिर ना थके राह थक पै राई न थके जिंदान थक पै कैदी न थके हद मोग कड़ियाँ थक पईं ते पावन आलियाँ ना थकियाँ बादशाह जी दुआ मंगदा रहना किसी का जवान पुत्र न मरे जवान जदा कहता पुत्र मर वंजना बुजुर्ग पीवन लाश चावणियाँ औखियाँ हो गईं एक होर दुआ मंगना इंशाला कहती जाइ ते लुट ना पवे वाह भाई वाह भाई वाह अली दियाँ धियाँ राजी ने भाई हुक्म मिलिया है चार सन उस शहजादे दे डुकचा सुना जी लाश ते हुसैन कोई सौखा नहीं गया वाह भाई वाह वाह भाई वाह शबीर को बरछी खा अकबर जवान दी भाई जैन बहुत सोहना है हुसैन दा पुत्र अली अकबर जितना सोहना है नाने दी उम्मत तो फलाया है रोण आले बंदे इस गल ते रो पौना जो पुत्र बतूल दा मुक गया है अकबर दी लाश ते आके हो मैं कैनात कुर्बान करा अकबर कुडे के रोंदी रही है बुजुर्ग रोमन ना रोमन जवाना का हक बनता है ज
ਜਦੋਂ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਪੜੀ ਵਣੀ ਜਵਾਨਾਂ ਦਾ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਜੋ ਰੋਵਨ ਵਹਿਣ ਪੜਾ ਚਾ ਹਾਈ ਰੋਤੇ ਅਕਬਰ ਦੀ ਉਹ ਸ਼ਾਦੀ ਦੇ ਨਾ ਵੇਖਿਆ ਪਿਓ ਪਰਨਾ ਕੇ ਵਦਾ ਤਲੀਆਂ ਟੇਕੇ ਉੱਠਦਾ ਬਾਂਦਈ ਮਾਸ ਲਾਂਦਾ ਪੁਕਾਰ ਵਾਹ ਬਾਈ ਵਾਹ ਹਾਏ ਓ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾਹ ਹਾਏ ਓ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾਹ ਜੀ ਸੈਯਦ ਸੈਯਦ ਜਾ ਹੁਆ ਜਲਦੀ ਜਿੱਥੇ ਬਾ ਬਲਦੀ ਵਾਹ ਬਾਈ ਵਾਹ ਅਲਮਾਨ ਬਾਈ ਵਦਾ ਤਲੀਆਂ ਟੇਕੇ ਉੱਠਦਾ ਬਾਂਦਈ ਮਾਸ ਲਾਂਦਾ ਪੁਕਾਰ ਯਾ ਸੈਯਦਾ ਮੇਰਾ ਬਾਰਵਾ ਮੌਲਾ ਨਾ ਮੋਮਨਾ ਕਰੋਂਦਾ ਡੇਕ ਯਾ ਸੈਯਦਾ ਜੀ ਸੈਯਦ ਵਦਾ ਤਲੀਆਂ ਟੇਕੇ ਉੱਠਦਾ ਬਾਂਦਈ ਮਾਸ ਲਾਂਦਾ ਪੁਕਾਰ ਕਦੀ ਮੂੰਹ ਚੁੰਮਦਾ ਏ ਕਦੀ ਸੀਨਾ ਚੁੰਮਦੇ ਹੱਥ ਬੰਨੀ ਹੋਈ ਸਾਂਗੇ ਵਾਹ ਬਾਈ ਵਾਹ ਬਾਈ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਬਾਈ ਵਾਹ ਮਾਫੀ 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 ਜਿਤਨੇ ਟੋਰਾਂ ਉਹ ਦੁਆ ਕਰੇ ਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਲਵ ਦੁਆ ਦਮੰਦਾ ਪਿਆ ਏ ਅੱਲਾ ਤੈਨੇ ਉਹ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿਖਾਵੇ ਵਾਹ ਬਾਈ ਵਾਹ ਉਹ ਮੈਂ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਾਂ ਵਾਹ ਬਾਈ ਵਾਹ ਅਲਮਾਨ ਬਾਈ ਸਹੀ ਅਜ਼ਾਦਾ ਜਾਉ ਜਲਦੀ ਏ ਜਿੱਥੇ ਬਾ ਬਲਦੀ ਏ ਇੱਕ ਹੋਰ ਦੁਆ ਮੰਗਦਾ ਰਾਣਾ ਏ ਅੱਲਾ ਤੈਨੂੰ ਉਹ ਜਾ ਵਿਖਾਵੇ ਜਿੱਥੇ ਦੀ ਪਿਓ ਦੇ ਕਾਤਲ ਨੇ ਖੰਜਰ ਚ ਹੱਥ ਪਾ ਕੇ ਆਦੀ ਆਈ ਜ਼ਾਲਮ ਆਇਆ ਕਰ ਵੰਜਿਆ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਫਰਮੈਂਦਨ ਕਰ ਬਲਾ ਦੇ ਕਿਸ਼ੇ ਸ਼ੀ ਨਰੋ ਨਰੋ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਏ ਜਦਾ ਮੇਰੇ ਅਕਬਰ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਪੜੀ ਵੰਜੇ ਤੂੰ ਰੋਵੇ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਦੇ ਦਰਦ ਵਾਧ ਵਹਿੰਦੇ ਵਾਹ ਬਈ ਵਾਹ ਬਈ ਵਾਹ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਇਹ ਮੌਜੇ ਲੁੱਟੀਏ ਸੈਣ ਦਾ ਸੈਯਦਾਦਾ ਜਿਤਨੀ ਵਾਰ ਮੈਂ ਪੜਾ ਸੈਨ ਬੁੱਝੜ ਜ਼ਰੂਰ ਗਈਏ ਵਾਹ ਬਈ ਵਾਹ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਸ਼ੇਖ ਮਾਦੀ ਰਵਾਇਤ ਕਰੇ ਦਿਨ ਮੈਂ ਹਰ ਜੁਮੇ ਰਾਤ ਦੀ ਰਾਤ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਦਰੀ ਤੇ ਮਜਲਸ ਪੜਦਾ ਹੈ ਬੜਾ ਗਿਰੀਆ ਹੁੰਦਾ ਇੱਕ ਜੁਮੇ ਰਾਤ ਮਜਲਸ ਪੜਨ ਗਿਆ ਲੋਕਾਂ ਮਜਬੂਰ ਚ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਕੇ ਸ਼ੇਖ ਮਾਦੀ ਸਨ ਉਹਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਸੁਣਾ ਜਹਿੰਦੀ ਲਾਜ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਬਾਹਰ ਵਾਹ ਬਾਈ ਵਾਹ ਹਾਏ ਓ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਹਾਏ ਓ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਯਾ ਸੈਯਦਾ ਯਾ ਸੈਯਦਾ ਸ਼ੇਖ ਮਾਦੀ ਆਦਾ ਮੈਂ ਸ਼ਹਾਦਤ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਪੱਥਰਾਂ ਦਾ ਮਾਤਮ ਕੀਤਾ ਬੀਬੀਆਂ ਬੇਹੋਸ਼ ਹੋ ਗਈਆਂ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਸ਼ਹਾਦਤ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਘਰ ਆਇਆ ਮੈਂ ਡਿੱਠਾ ਕਿਆਮਨ ਦਾ ਮੰਜ਼ਰ ਇੱਕ ਕਾਲੇ ਬੁਰਕੇ ਵਾਲੀ ਬੀਬੀ ਏ ਮੇਰਾ ਮੋਢਾ ਹਿਲਾ ਕੇ ਆਦੀ ਸ਼ੇਖ ਮਾਦੀ ਮੈਂ ਸੁਜਾਣ ਮੈਂ ਕੌੜਾ ਹਾਏ ਹੋ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਹਾਏ ਹੋ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਸ਼ੇਖ ਮਾਦੀ ਆਦਾ ਬੀਬੀ ਤੇਰੇ ਆਵਣ ਤੂੰ ਪੱਕ ਹੋ ਗਿਆ ਏ ਤੂੰ ਰਸੂਲ ਦੀ ਖਾਲੀ ਵੱਲੀ ਹੋਈ ਦੀਏ ਮੇਰੀ ਸੈਡ ਫਰਮੈਂਦਨ ਸ਼ੇਖ ਮਾਦੀ ਮੈਂ ਸਵਾਲਾਂ ਤੋਂ ਡਰੀ ਹੋਈਆਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਕੁਝ ਮੰਗਣ ਆਈਆਂ ਸ਼ੇਖ ਮਾਦੀ ਆਦ ਬਣ ਕੇ ਆਦਾ ਬੀਬੀ ਹੁਕਮ ਕਰੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਜਾਤ ਦਾ ਨੌਕਰਾਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਮੇਰੀ ਸੈਡ ਫਰਮੈਂਦਨ ਸ਼ੇਖ ਮਾਦੀ ਆਈ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਜ਼ਰੀ ਤੇ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਵਾਹ ਬਾਈ ਵਾਹ ਅਲਮਾਨ ਬਾਈ ਅਲਮਾਨ ਬਾਈ ਸ਼ੇਖ ਮਾਦੀ ਆਦਾ ਬੀਬੀ ਮੈਂ ਕੋਈ ਸ਼ਹਾਦਤ ਗਲਤ ਪੜੀ ਏ ਮੇਰੀ ਸੈਡ ਫਰਮੈਂਦਨ ਪੜਿਆ ਤਾਂ ਠੀਕ ਏ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਦੀ ਤੂੰ ਸ਼ਹਾਦਤ ਪੜ ਕੇ ਆਏ ਅਜੇ ਦੋਵੇਂ ਬੈਠ ਤੇ ਬਿਰਾ ਗੱਲ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨਾ ਮੇਰੀ ਜ਼ੈਨਬ ਚੁੱਪ ਰਹਿੰਦੀ ਏ ਨਾ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਬਾਈ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਹੈ ਯਾਰ।
ਦਾਬਰ ਐ ਜ਼ਹੂਰੇ ਹੁਜਤ ਖੁਦਾ ਸਲਵਾਤੋ ਕਾਲੇ ਹੈ ਵਾਲਾ ਵਾਇਫ ਹਜ਼ਰ ਸਾਦ ਵਫੀ ਕੁਲ ਸਾਦ ਮਸਾ ਮਰੀਮ ਵਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਮ ਵਕਾਇਦ ਮ ਨਾਸਰ ਵਾ ਬਰੀ ਮਾਇਨ ਹਤਾ ਉਤਸ ਕਨ ਹੋ ਸਕਤਾ ਵਨ ਵਤ ਮਤੇ ਫੀ ਹਤਵਿਲਾ ਯਾ ਰਬ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਸਲਵਾਤ ਪੜ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਇਜ਼ਾਤ ਤੇ सलवात पढ़ना अजीम इबादत है, बुलंद सलवात पढ़ो। नारे तकबीर, नारे रसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी, हथ बुलंद करके नारे हैदरी। ज़िक्र दी इब्तिदा में चंद सत्रों तो करना चाहना है इजाज़त। मैं प्यादा जो सर झुका के लिए जाए नाम कितने हैं, तवज्जो भाई तवज्जो, जो सर झुका के लिए जाए नाम कितने हैं, हसन हुसैन लाए सलाम कितने हैं। प्यादा खुदा के सामने वो किसके साथ जाएंगे जिन्हें खबर ही नहीं है इमाम कितने हैं। शाबाश। अच्छा, मिंबर तक खलो के एक मशवरा दे के जा रहा, मातम रुके, अजादारी रुके, परेशान नहीं होना। मैं दसा क्यों, कमीने लोगों की गर्दन में डालने के लिए अभी बचे हुए लानत के हार बाकी हैं। प्यादा हमारा इनसे कभी फैसला नहीं होगा, क्यों यजीद मर गया, कुछ रिश्तेदार बाकी हैं। क्या बात है, सलामत रहो, क्योंकि अपना घर है तो भाई नू भी जल्दी है, तो मैं मुख्तसर हाजरी दे सा, चंद सत्रह और सुना कि मैं कसीदा सुना सा। अली नाले जेंदा रजू चंगा कोई नहीं, तवज्जो भाई तवज्जो, अली बादशाह दा नौकर वाले। अली नाले जेंदा रजू चंगा कोई नहीं, वो बंदे दा असल विच लहू चंगा कोई नहीं, जे नामे अली सुन के मुँह चा वटावे या बंदा गलत है या प्यू चंगा कोई नहीं। क्या बात है इजाजत जनाब नू अली बादशाह दी विलायत दा कसीदा सुनावा। एक सोना जहा नारा सुनाओ तो मैं जनाब नू कसीदा सुनावा। वो क्या फातिमी है, तवज्जो तवज्जो, वो क्या फातिमी है, वो क्या मातमी है जो मौला अली की विला छोड़ता। शाबाश शाबाश, क्या कहने, वो क्या फातमी है, वो क्या मातमी है जो मौला अली की, जो मौला अली की पूरी तवज्जो करनी है। वो क्या फातमी है, वो क्या मातमी है जो मौला अली की विला छोड़ता है। नहीं बात मेरी सुनो, नहीं बात मेरी हदीसे नबी है, अली को फकत बे हया छोड़। नहीं बात मेरी हदीसे नबी है, अली को फकत बे हया छोड़ता है। सलामत रहो, आबाद रहो, और वैसे शेर सुनावा। हलाली मवाली दिल थरवंजे, अली बादशाह दा नौकर बोले बाकियां छुट्टिए, आखरी हलाल तक सरचो में गल केड़ी आखना चाहना। विलायत अधूरी, शराफत अधूरी, अली के बिना तो इबादत अधूरी। सलामत रहो, आवाज रहो। विलायत अधूरी,
शराफत अधूरी, अली के बिना तो इबादत अधूरी। अभी मांग लो तुम, अभी मांग लो तुम विलायत से माफी, अली तौबा का दर खुला छोड़ता। शाबाश। ऐ शेरे जिस दिवाज ते मैं इतना सफ़र करके आए, ऐ कसीदा पढ़दा पिया, कैमरे आड़ भाई जरा कैमरा मोड़ के मैंने बंदे का मत्था फोकस करके विखाई, जड़े लीबा शादा ना कर बैठा हुए ते सिर मार के बारगाह चुट जावे। ना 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 ना, उस बंदे वास्ते मैं आए नहीं, आखिरी हलाल तक सर चो मैं गल किड़ी पिया दा। अली इस जमाने में कितना बड़ा है, मजाजी सही फातिमा का खुदा। अली इस जमाने में कितना बड़ा है, मजाजी सही फातिमा का खुदा है। अली की जरूरत खुदा को पड़ी है, तू किस मुंह से अब दे खुदा छोड़ता। सलामत रहो, आबाद रहो। पच्चीस रमजान उल मुबारक, पंद्रह रमजान चनियोट अरसलान गुजर साहबरान को जश्न दे नकाद हो रहे, तमाम मोमिनीन अगे शिरकत की अपील है। अच्छा शौबान तो मैं हुसैन बादशाह का एक कसीदा शुरू किया है, तो साढ़े जामरा शरीफ के एक शायर हैं जाबिर अब्बास सुनाना ना आए, मैं एक दो बारी तलावत की थे लेकिन बड़ी पजीराई मिली है। लो राम दयाणा का कीमती मजमा, राम दयाणा का कीमती मजमा ते इत्थे स्टैंप लगी समझो, पूरे मुल्क के आजादार सुन सन। इजाजत कसीदा सुनावा, क्या बात है। सलवात पढ़ो आले मोहम्मद इजाद ते, सलवात पढ़ना अजीम इबादत है, बुलंद सलवात पढ़ो। बख्शिश को अपने दर का सवाल ही बना दिया, भाई इस माइक दी आवाज खुले। बख्शिश को अपने दर का सवाल ही बना दिया, हुर को फिजाए खुल्द का वाली बना दिया, और एक सजदाए शब्बीर ने थोड़ी सी देर में हर दौर के यजीद को गाली बना दिया। इंसान क्या है हम को बताया, क्या बात है। क्या बात है। उस
भी जमीन पे बुलाया क्या बात है सलामत रहो फिर आग देना सलामत रहो बाद रहो इंसान क्या है हम को बताया हुसैन ने इंसान क्या है हम को बताया हुसैन ने इंसान क्या पे बुलाया हुसैन ने सलामत रहो आबाद रहो अब ऐसा शेर सुनावा हलाली मोबाली दिल ठरवंजे हुसैन बाद शादा न करवले बाकी न छुट्टी है हाजिर बैठे गलती कदर करे मैं गल केड़ी प्यादा एक सजदा दे दे मैं है दे के लाल ने ओ एक यजीद मिटाया हुसैन ने खुदा दी कसम ऐ मैं जेड़ा शेर पढ़ने लगा मेरी जिंदगी तो कीमती है तुआड़ी मेरी अजादारा की कब्र निजात कान काफी है इतना कीमती शेर है अगर तू सब वसूल न कीता मैं दुखी सफर कर सा नाराज नहीं होना दुखी सफर कर सा कैमरे आड़ भाई कैमरा मोड़ के बंदा मत्था फोकस करके विकाई जेड़ा हुसैन बादशाह नौकर बैठो सिर मार के बारगाह चोट उड़ जावे नाना तखैल चेक करना करबला दा मैदान है मौला हुसैन बादशाह दे कोर जनाबे हबीब ने मजा हिरा है वे क्या दिन मौला मैं बुढ़ा हो गया मेरा जोश जवान है किथे रह गयो मैं बुढ़ा हो गया मेरा जोश जवान है उमल हुसैन बादशाह दे चेहरे ते जलाल है जनाबे हबीब ने मजा पर्स वे की गल किड़ पिया दे मुझे तो हबीब दे बुढ़ापे की है कसम ओ मुझे तो हबीब सच्चा बुढ़ापे की है कसम ओ तुझे सा कोई जवान न पाया बात है सलामत रहो हैजाज मैं थोड़ी जी बुजुर्गों की याद ताज़ा कर लें एक कसीदा काफ़ी सारे जाकरा ने पढ़े लेकिन मैं पिछले साल तो एक कसीदा पढ़िया तो मौला मेरी पहचान बना देता है तो हर जगह ते मोमनीन फरमाइश करते हैं कसीदा सुनाओ ये जिक्र मसाहिब है जाता जनाब न कसीदा सुनावा एक सोहना जहा नारा सुनाओ तो मैं जनाब न कसीदा सुना क्या बात
बात है। ओ हलाली सडामे दाकदार ने चंद दिल विच ऐले दे मिला तोरे ने ओ हलाली सडामे दाकदार ने चंद दिल विच ऐले जो अली के फजाए कहां कहां रखूं तवज्जो अली के फजाए कहां कहां रखूं। अच्छा दिलो दिमाग की यारो दुकान छोड़ी है शाबाश की यारो दुकान छोड़ी। अच्छा अच्छा टेक्नोलॉजी दे दौरे मीडिया दे दौरे जिस जिस दे कोल फोन है जरा हाथ चाओ सारे कोले हुन तवज्जो करनी जिस जिस को फोन है ओ ना बोलिया उस कहानी रो भाई ओ अलाली सडावे तवज्जो मेरा पुत्र बैठा है तवज्जो इन्हें पता है मालिक किस दी जिंदगी दराज समा है मैं इन्हें रुबाई सुनाऊंगी तवज्जो जेड़े जेड़े मकाम ते बैठे तवज्जो एक नारा सुनाओ रंग लगता है दोवां दा कुजी अदर कुजे नाल ना मिलदी खखड़ी है तारीख में गर शाम का बाजार न होता
तारीख में घर शाम का बाजार न होता, शब्बीर का बेटा कभी बीमार न होता। तेरे रोना दी केड़ी गल ए, काफिला रुक गया शाम सज दे रहे, काफिला रुक गया शाम में सज दे रहे। हाय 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 बिच्चू मामा ले आवाज हाय मिलके बवाज़े बुलंतर सलावात दुआ गो हूँ के मोहम्मद वाले मोहम्मद का अजीम अल्लाह, स्याह रातों से सितारे तराशने वाला अल्लाह, सहरा के सकूत को सलीके अता करने वाला अल्लाह, दश्त को पानी, पानी को रवानी, रवानी को कामरानी, कामरानी को जवानी, जवानी को कहानी अता करने वाला अल्लाह, मोहम्मद अहले बैत को खल्क करके उन्हें गौर से और फिर खुद को गरूर से देखने वाला अल्लाह, आप तमाम मोमिनीन का इस अजीम फर्श अज़ा पे चल के आने का आपको बेहतरीन अजर अता फरमाए। दुआहे मौलबानियान दे मरहूमीन दे दरजात बुलंद फरमावे। तुस जितने हाजिर बैठे हो मौला तुहाडे भी मरहूमीन दे दरजात बुलंद फरमावे। बारहवें इमाम दी जल्द अज जल्द आमद वास्ते मिलके बावाजे बुलंद सलावात। ताजदार इमामत दे छेवें शहनशाह फरमैंदन, उस बंदे दी दुआ उस वक्त तक कबूल नहीं होंदी ते रुकी रहंदी है जे तक असा मुहम्मद वाले मुहम्मद ते खुले दिल नाल सलवात न पढ़ लवे। मिलके बावाजे बुलंद सलवात। मेरा दिल है अपनी नौकरी दा आगाज तिलावत कुरान तो करा, अगर मातमिया दी इजाजत होवे तां जिवें कुरान सोना उन्हें कुरान दे वारिस सोने उन्हें एक सोनी जी सलवात पढ़ो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल्लहु खन्नास
कापियां कुरान घुमाए क्या पढ़ना है ते जीवें पढ़ गए भैन भिराए शबीर पढ़िया सांगू ते रसिया बिच आन दिमाए हाय बुलंद करो दागला वैन चकरा कुरान माशर ताई रासी ते ए खालक दा वादाए कुरान बचें दे हाय वो दुनिया ते वो रुल गई आल अबाए लखवार पढ़ां ओ कुरान को मैं क्या पढ़ना है तेजी में पढ़ गए भैन भिराए शबीर पढ़िया सांगू ते रसिया बिच आन दिमाए हाय बुलंद करो ताग लवण चकरा कुरान माशर ताई रासी ते ए खालक दा वादा ए कुरान बचें दे आए वो दुनिया ते वो रुल गई आल अबाए कोई ईद सदात नु नसीब नहीं होई पहली ते अली दियां धीआं रोंदियां रहियां दूजी ते मुस्लिम दे यतीम रोंदे रहे रुनिया मेरी सैन ते रो के आ दिए आ रही ईद ते हर कोई खुश होंदा है ते कोई ईद नहीं रास ऐसा को हर ईद ते तोहफे हाय वो लाशां दे दिते उम्मत ने आले अबाकूं अल्लाह जानदा है सारे मुकानी बन के आए बैठे हो रल के मुकान दे वो ताग लवैन चकरा पहली दिते ज़ैनब रोंदी रही ते गल ला के अब्बास बिरा को दूजीद ते पुतार रुकैया दे वो देंदे अगला रे माकू दुआ है मौला बानी आंदी है सफे अजा विछाई अपनी बारगाह इस कबूल मंजूर फरमावे सोना पुरस हो गया है रोवण वालों सारिया तो वड्डा मजलूम है तुहाडा ते मेरा मुर्शिद अली मेरी दुआ है अल्लाह तुहानू नजफ लै जावे जाओ नजफ मेरा जुमला याद आवे मौला इमाम मुत्तकियान दी जरी दे अजन दकूल लिखियो है अस्सलाम अलैका या अव्वलल मजलूम ओ दुनिया दा पहला मजलूम मेरा सलाम होवी ए जड़ी पैगंबर हदीस फरमाई है अबू हुमा अफजल मिन हुमा अली पुत्रा तो बुलंद है सिर्फ फजैल च अली पुत्रा तो बुलंद नहीं अली मजलूमियत विच भी पुत्रा तो बुलंद है अबू हुमा अफजल मिन हुमा अली शबीर तो वड्डा मजलूम है करबला दे विच जुल्म दी इंतहा हुई है
वह जुल्म केड़ा है जड़ा शब्बीर ते नहीं होया। लेकिन शब्बीर की जिंदगी किसी 9 लाख बेगैरत की जरूरत नहीं हुई। जो शब्बीर की जिंदगी है शब्बीर दियाँ बहन हाल वेखे जे आए करो तो अली ओ मजलूम है जड़ा बेदारिया सहारा मरीदी रही। शाबाश शाबाश अली दी धी राजी हो। 11 बंदे ने सैयदा दे जनाजे च जनाजा चा के कबर च लावणे हसनैन करीमैन महरम ने बाकी सब गैर महरम ने। अली दी मजलूमियत वेखनी ता मैं तैनूं दसावां। सैयदा दा जनाजा चा के रो रो के अली कड़ा दे या रसूल अल्लाह आओ अपनी अमानत वसूल करो मैं अली मजलूम हां ओ मेरे नाल जनाजा लहाण वाला कोई नहीं। शाबाश अली दी धी राजी होने आओ उस मजलूम अव्वल दा मातम करो दुआ मंगी करो शल ईद दे करीब परदेस किसे शरीफ दी धी यतीम ना होवे। मजलिस चाहते हो ना कोशिश की करो खुश कख नाल ना उठे करो। हमेशा जनाजे ते ओ बंदा ज्यादा रोंदा है जेड़ा ज्यादा लगदा होवे। ए जना जनाजा होवे ना किसे दे घर ते जेले जनाजा उठन लगदा है ते जेड़ा करीब भी आंदा है ओदी बेवस हो के हाय निकल वैंदी है ते जेड़ा दूर आए उन्हें ओ पुछदे ने कौन है जेड़ा इतना रुपया रोंदा है अज इंज रोवे जो करबला दा गरीब पूछे ए कौन है जेड़ा मेरे बाबे नु रुपया रोंदा है। ओ करबला दा गरीब दुआ दे के वंजी इंशाल्लाह कदा ही अपने गम च न रोवे मेरे बाबे नु रोवण वालिया। शाबाश अली दी धी राजी हुन है। मुख्तसर सहरी करके शहनशाह अली अपने हुजरे चो निकले ने धियां नू सहारा दे के अली मस्जिद च आए ने। खुदा लानत करे अब्दुल रहमान इबन मुलजम ते सारे को बेशुमार बनी तमीम कबीले नाल इस लाइन दा तल्लक है। किताब वाला लिखता है 1000 दिरहम दी इस तलवार खरीदी है। 1000 दिरहम दी तलवार खरीद के 1000 दिरहम दी जहर दे विच इस तलवार नू बुझाया है। तलवार इतनी जहरीली हो गई है अगर कूफे दे तमाम मर्दन वार कीता जांदा कोई मर्द ना बचता जिस नू इस दा जख्म लग जांदा। ए हराम ज़्यादा उहा तलवार अपने सीने नाल ला के मस्जिद कूफा दे विच सुता होया है। अली ठोकर मार के आदन जागो मैं अली आ गया। जिंदगी दी आखिरी अजान अली आखिए मुसल्ला इबादत आए बकाए तौहीद दी खातिर अली तकबीर बुलंद कीती है अल्लाहु अकबर। रोण वाले अली तकबीर बुलंद कीती है। ए हरामजादा पीछे सफ विच खलो गई है। अली रकू कीता है इस सफ छोड़ दीती है। अली पहला सजदा कीता है इस तलवार बेनयाम कीती है। अली दूसरा सजदा कीता है इस फुल जोर दे नाल अली दे सारे तलवार मारिए। किताब वाला लिखता है अली दा सर इंज खुलिया है जिवें कारी दे अगे कुरान खुलदा है। शाबाश अली दा सर इंज खुलिया है जिवें कारी दे अगे कुरान खुलदा है। नफ्स मुतमईना दा बाब है अली। मुतमैन हो के अली फरमारन रब्बे काबा दी कसम अज मैं अली कामयाब हो गया। मोमिन वास्ते नमाज अहमियत दा इतना ही जुमला काफी है। तड़प रही है प्यो फरमाया बेटा हसन पहले नमाज मुकम्मल करा। अली अन वलीउल्लाह पढ़ने वाला कदे भी बेनमाजी ना होए। प्यो तड़प रही है बेटा मुतमैन हो के पढ़ा रही है सुबहान रब्बी अल आला व बिहम्दी। कदी सोचिया है इस जालिम एक ने तलवार क्यों मारी है एक जरब क्यों मारी है एक जरब मार के नस क्यों गया है। क्योंकि अली दी कतार पुत्रां दी पीछे मौजूद आई सहाबी मौजूद हैं। इस डर तू एक जरब मारी है जो मैं पकड़ न लवेन। आ तैं दसावां अमीर उल मोमिनीन उस नूं आदे जिस दा कातिल एक जरब मार के नस जावे। गरीब उस नूं आदे जिंद छुड़ावण वाला कोई ना होवे। ओ जिंदी छोटी जिही धी मिन्नत करदी वंदी होवे ना मार मेरे बाबे दा कोई कसूर नहीं। शाबाश लखवार आखां गरीब उस नूं आदे जिंद छुड़ावण वाला कोई ना होवे। रोवण वाले ओ जिथे भी कोई कतल होया है उसका पहला वैण पुत्रां कीता है या धियां कीता है। अली ओ वाहिद मजलूम है जिसका पहला वैण न पुत्रां कीता है न धियां कीता है बल्कि चौथे आसमान ते जबरील कीता है। ताज लहा के सटिया मुंह ते बैठ के आ दया फरिश्तियां मेरे गल लगो कद को तेला
जबरील दा वैण सिद्धा अली दियां दियां दे वेड़े चाया है बजुर्ग जाकर बढ़ते होंदिया अली दियां दियां जा सहरी दे बर्तन इकट्ठे नायन कीते अली दियां दियां दे हत्थ च बर्तन डाए पैन ज़ैनब कलसूम वाले दौड़िए कलसूम ज़ैनब वाले दौड़िए इंजे सियाने चेक बे दे गल बई पा गया दियाने ईद भी आ गई यतीमी भी आ गई रो के आदिया इस वास्ते गुफा बुलाया या शाबाश शाबाश अली दी धी राजी हो गई पुत्र चाहिए आंदे ने साहबी चाहिए आंदे ने रुने करो हुसैन नु मातम कीता करो हुसैन दा मैनू कसम वा दौला शरीक दी चौना दे चौना चो एक वाज जिस दी शहादत कोई नहीं बाकी सब शहीद ने जेड़ा भी शहीद है उस नुग नु किसे ना किसे चाहे हुसैन ओ गरीबे जेंदी लाश कह नहीं चाहे शाबाश शाबाश अली दी धी राजी हुनै पुत्र चाहिए आंदे साहबी चाहिए आंदे अब्बास बाबे नहीं चाहिया अब्बास सीधा घर वाले दौड़दा है अगे माँ उमर बनी दवाल खुले होयान रो के आदमा सर ते चादर लाए मैं अब्बास हाँ मेरी सहन दी आवाज आंदी है तेरे जीने तेरे प्यू दा कातल जिंदा है मैं चादर किवें लगवा फरमाया है प्यू दी तलवार है तेरे प्यू दे कातल दा सर तेरे कदम चोवे नहीं तो मेरे वाल खुले रासन अब्बास तलवार लेके दौड़े ने जमीन कंब गई है अली दी आवाज आंदी है हसन अब्बास आग बाबा भी बुलांदा ही हसन दी आवाज आंदी अब्बास बाबे ने बुलाया ही अब्बास फरमाया मैनू अम्मा भेजिया है अली दी आवाज आंदी मां दियां सारी जिंदगी मंदर है अज मेरी मन मैं प्यो के हुक्म पिया देंदा जिवें भजदा है इवें भजदा जा जाके मेरे घर दा दरवाजा बंद कर मत्ता ज़ैनब बाहर ओ जाके दरवाजा बंद कर मता ज़ैनब बाहर मैं तो या लिया जब अपने जख्मी होने दे वेले धी दा पैर आन बर्दाश्त नहीं पिया होंदा या लिया जरा दावी दीदी कर वेख जना शिमर ने लै के तेरी धी देखा मैं दाखिल होया है ज़ैनब कदी सज्जे दौड़दी आई कदी खब्बे दौड़दी आई ते बेसाख तो मुंह च निकले सुल्तान वफा दी हाय वा दुनिया दा पई पुछदी आई भाए सलाए आश मर गया है सलवात पढ़ो मोहम्मद वाले मोहम्मद नारे तकबीर नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत नारे हैदरी इंज ने इंज में मौला दे नाम बुलंद है दो में हाथ बुलंद करके नारे हैदरी हुसैनियत हुसैनियत यजीदियत अहले बैत दुश्मन ते लानत मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंद तर सलवात। सब तो पहले मैं बहुत माजरत खां भाई जैन अगे जो इन्होंने इतना टाइम बिठाया है इन्हों का टाइम 8:30 का ही लेकिन वो मेरी वजह तो भाई शायद की वजह तो मौला इन्हों की जिंदगी दराज फरमावे मौला इन्हें किसी कमीने का मोहताज ना फरमावे। सलवात पढ़ो मोहम्मद वाले मोहम्मद की जात ते थोड़े सामने जाकिर आले बैत खतीब नौजवान नहीं जी वो सिर्फ वो पिछे थोड़ा जहा मसला बन गया ना जिस वजह तो मौला ने जिंदगी दराज फरमावे नहीं तो सीधी गल दस दें दिन सलवात पढ़ो मोहम्मद वाले मोहम्मद की जात ते खतीब नौजवान शबाज़ पाकिस्तान नफीस उज़ाकरीन बहुत ही प्यारा भाई जाकिर ज़ैन अब्बास जीवन ऑफ डेस्का सलवात पढ़ो मोहम्मद वाले मोहम्मद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुन्नि वलीकल हुज्जत इब्न अल हसन अलैहि सलातु वस्सलाम
सलवातुकाले ही वाला अबाई फी हाज़े साथ मफी कुल्ले साथ मिन सातले लिवन नहार वलियम वाफिजम वकाइदम वनाउसिरम वदुलीलन वाइना हदात उसकिन हो वरजकातों वन वतमते उफी हा तवीला या रब सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद रब सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद वाजिल फरज आले मोहम्मद मालिक अल्लाह इबादत कबूल फरमा। मेरे बहुत ही प्यारे भाई इमरान भाई दा पुरखलूस है तमाम लंगर न्याज खर्च खराजात सफ़े अजा विछाई मालिक कबूल फरमा। मे औलादन औलाद बेरोजगारा रोजगार बीमारा शिफा अता फरमा। मकरूजन दे कर्ज अदा फरमा। मरहूमीन दे दरजात बुलंद फरमा। हाजरीन नु करबला मौला दी ज़ियारत नसीब फरमा। बारहवें मौला दे ज़हूर इस्ताजील फरमा। सन इस काबिल बना मौला दी ज़ियारत कर सकी। मालिक दा ज़हूर जल्द अज जल्द फरमा। मौला दा ज़हूर हुणे ही फरमा। सलवात मौला दी ज़हूर और सलामती वस्ते तिलावत फरमा। अज़ीम इबादत दे सलवात दा पढ़ना बावाज़े बुलंद सलवात पढ़ो। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, मिलके बोलो हैदरी, हुसैनियत, यजीदियत, मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद दे तमाम दुश्मना कातिलान ते लानत, दो जहाना दी या कजादी मुर्शजादी दा हक खामण वाले ते लानत, बीबी दे कातिलान ते लानत, बीबी नू सतावण वाले ते लानत, सलवाद इक बार दीगर तिलावत। इजाजत है जी, गल शुरू करी जन। राजी हो? चल अल्लाह दे जहान च बहुत खुश नसीब है बंदा जिंदा अली जैसा इमाम है। हजूर गल ना शिया दी हो रही है ना सुन्नी दी हो रही ना और किसी मसलक दी हो रही है, गल बंदे दी हो रही है। अल्लाह दे जहान च बहुत खुश नसीब है वो बंदा जिंदा अली जैसा इमाम जिहड़े सिर हला रहे हो अल्लाह तुहानू शिफा देवे, जिहड़े बोल रहे हो तुहाडी नसल आबाद होवे। लो पहला जुमला फजाइल दा मैं हदीए कर रहा ते पढ़े लिखे लोग मेरे सामने तशरीफ फरमाओ। वजन करे है जे ते सोचे है जे घर जाके पुत्र पढ़े है कि असी सुने है कि ते इतना कम अज़ कम बोल लेना कि अली अन वली अल्लाह पढ़न वाले हर हलाल जादे ते अल्लाह राजी हो जाए। मिम्बर हुसैन की कसमे जेड़े मोमिनी नजरदार तशरीफ लाए जो टुकर अली दा खांदे वेखे मेरे अले पासे मिसरा वसूल करे लफ्ज़ वसूल करे ते फिर घर जाके सोचे जे पुत्र पढ़े है कि असी सुने है कि मिम्बर की कसमे खाद ना होवे फसल खराब होंगी है, अली ना होवे नसल खराब होंगी है। चेहरे तक रौनक लो थोड़ी जी, खाद ना हो फसल खराब, अली ना हो नसल खराब। हजूर थोड़ी जी ना डबलिंग, जब तक गल कर रहे हो उन्नी देर तक थोड़ी जी डबलिंग कम कर दे मेहरबानी। मॉडर्न साउंड की सियाल मोड़ की पहचान है। अल्लाह मौला इन्हें रिस्क बख्त जान माल इज्जत मजीद इजाफा फरमा। खाद ना हो फसल खराब होंगी, अली ना हो जे सिर हला रहे हो त्रै चार पाँच बंदे नहीं नस्लां खराब हो जांदियां ने। इन्हां नूं सोचिया ना करो, इन्हां नूं मनिया करो। मिंबर हुसैन ने जितने मोमिनी नजरदार तशरीफ फरमाओ एक गल दा जवाब दिओ, किसे फरिश्ते नूं वेखे है? फरिश्ते है ने? है ने? ऐ तेरी जिंदगी होवे भाई आखरे जिहड़ा एक बारी वेख लियो फिर दसण जोगा नहीं रहिंदा। मैं मिश्रा लफ्ज़ तुहाडे हवाले करके जा रहे हैं, फरिश्ते आए ने वेखे नहीं मन्ने क्यों? अजीब भाई किदे आखण ते मन्ने? रसूल अल्लाह दे आखण ते। उन्हें फरमाया फरिश्ते है नहीं असा मन ले,
अल्लाह है। चुप कर गए हो, वेख्या जे मनिया क्यों? नबी दे आखण ते लो नतीजा दे के जा रहे हैं। तो एक हलाल जादे दा भी हाथ थले रह गया। अली वली अल्लाह दी कसम में दुख लगने अरमान लगने फरिश्ते है ने वेखे ने मने रसूल अल्लाह दे आखण ते अल्लाह है वेखे ने मन ले रसूल अल्लाह दे आखण ते भाई जान दुख लगते उस बंदे ते जेड़ा मां दे आखण ते किसे नूं भी प्यो मन लैंदा है नबी दे आखण ते अली नूं नहीं मनदा। दियो वालदा दे आखण ते किसे नूं भी हमारा लंघदे जांदे नूं आखे ना तेरा प्यो ते बंदा आंदा ठीक है मेरा प्यो। मां दे आखण ते प्यो नूं बंदे मन लैंदे नबी दे आखण ते अली नूं नहीं मनदे। आगा नसीम अब्बास रिज़वी मालिक उन्हां दे दर्जात बुलंद फरमावे। उन्हें एक जुमला किया और जुमले का लुत्फ लेना उन्हें फरमाया जब ऐलान गदीर हुआ तो ये ऐलान सब ने सुना किसी के दिल में उतर गया और किसी के दिल से उतर गया। अगर मर्जी होवे जनाब दी तो कसीदा एक हदीये करिए जी थोड़ा जा बोले करो जिक्र चा किया मौला तन सलामत रखे अल्लाह ले सिर ना अलाया करो बीमारी दी अलामत है। और तुसी वैसे भी बहुत कमाल सुन रहे हो जैकेट पाई रख पखा लगे है कोई गल अच्छा चल जेडे चादर पाई बैठे हो जनाब थोड़ा जा मिजाज बुलंद करो ते अल्लाह ले ठंड इनी कोई नहीं ओ चाचे और चादर लगी मौला सलाम नहीं जवान ने अली का मानने वाला तूफान होता है कि उसके पास विला का सामान होता है। आराम दयाने अलेओ हबीब इब्ने मज़ाहिर से पूछ लो जाकर अली के नाम से बूढ़ा जवान होता है। इज्जत वाले भाई बहुत ही प्यारे भाई जनाबे जमरुद खान लाली साहब तशरीफ फरमाने अल्लाह जिक्र दा सदका भाई हसन लाली दे दर्जात बुलंद फरमावे। तो अगर मिजाज होवे जनाब दा तो एक सत्र कसीदे दी हदीया करिए जी ये रुबाइयां ते इनाम आ गए है सवाल अल्लाह ए और भी जिन्ना जिन्ना 13 दे रखे ने वो सारे जरा इनाम कट लो जे भाई छे हुण मथे लग गए इसे समझ के मुसल्ला नमाज पढ़ता है जेडे मैनु ए वेख रहे हो मैं भी जाकर ही हूँ है थोड़ा जा कमजोर हाँ लेकिन जाकर हाँ इसे समझ के मुसल्ला नमाज पढ़ता है हाँ इसे समझ के मुसल्ला सानी की कीमत दी दी राजियां मसला भी दसनेगा और नमाज भी दसनेगा इसे समझ के मुसल्ला नमाज पढ़ता है करबला यहां काबा नमाज पढ़ता बंदा सी जेड़ा सिर हला रहे सलामत रखण दिता ए भी तेरा रजब दा इनाम सुभान अल्लाह है करबला यहां काबा नमाज पढ़ता है हर मिसरे च हजूर नमाजी और मुसल्ली दी डेफिनेशन होनी केड़ा मुसल्ला है कौन नमाजी है सर चाहो नौकर ले बस वेखे ये करबला मुल्ला तो वो मुसल्ला
کہ کربلا اے مولا تو وہ مسلح ہے کیڑا کہ جس پہ ایسے مولا نماز پڑھتا کہ جس پہ عیش مولا نماز پڑھتا ہے اسے سمجھ کے مصلی او بھائیو میرے بات تو نہیں کسے پڑھنا میں ہی پڑھوں اچھا سارے پڑھا دیتے ہیں چلو شکر اسے سمجھ کے مصلی نماز پڑھتا ہے اے کربلا یہاں کعبہ بولو اللہ علیہ سوں گے ہو اے کربلا یہاں کعبہ نماز پڑھتا ہے یہ کربلا ہے مولا تو وہ مصلی ہے کہ جس پہ عرش مولا المین دی درمیان کھڑا مینو علم عباس دی قسم اے غازی دلم تے میرا ہاتھ تے اٹھ کے بولو حق ادا نہیں ہوندا شیر ادی کر کے جا رہے ہیں بندہ حاضر بیٹھا ہے من لے سر مار دے آئے کیوں آ او دسا حسین بادشاہ دا مقام کیا ہے مرتبہ کیا ہے میرے مولا دا کل انبیاء جہاں مل کے وضو بھی کہے حسین اکیلا نماز پڑھتا ہے جڑا ہلکے دماتمی ہیں اگلی سطر تے میں نے پتا چل جانا کیڑے کیڑے مقام تے ہلکے دماتمی بزرگو تشریف فرمائے میں جب بھی کہتا ہوں شاہ کے غم میں ماتم بیڑے ماتمی زنجیر زنو میں جب بھی کرتا ہوں شاہ کے غم میں ماتم ہر ایک خون کا قطرہ نماز پڑھتا بندیاں میرے واسطے 13 رجب دی نیاز رکھی ہے تسی داد بھی نہیں لے کے آئے میرے لیے اور مہربانی جناب جنہ کو مجلس لکھوانی ہوے کو ساڈے نال رابطہ خود کریا کرو ڈائریکٹ کوئی کسے بندے دے آکھے لگ کے نہیں میری جان لگنا اور جڑی کو مجلس ہوے ڈائریکٹ سن دسو 13 رجب ہوے کوئی مجلس ہوے ڈائریکٹ من دسو اور کسے ٹاؤٹ دے متھے نہ لگو امام حسین دو نمبری تو بچاوے اور دو نمبری کرنا لے انہیں مولا نستو نبوت فرماوے قصیدہ پڑھئے جناب ہون تو حکم کیتا ہے قصیدے دا تے ہون قصیدہ میں پڑھوں ہاں تے اللہ کرے میں پڑھ لما تے انہیں دی ذمہ واری لینے کو بولن دی جڑے سیر ماری جا رہے نے قصیدہ پڑھئے جی شہزادے سرکارے امیر قاسم اپنے دور دے حسن نے اپنے دور دے محمد کو لوں اجازت لی ان تھوڑا جاگو لفظاں اپنے دور دے حسن نے اپنے دور دے محمد کو لوں اجازت لی یعنی شہزادہ امیر قاسم نے مرشد شبیر کو لوں اجازت لی میدان اچٹور پہ 900,000 پاسے وکھیا نو لکھے چکے بغیر تکے ود کے پیاد ہے حسین اے بال لڑے گا ساڑے نال اے بچہ لڑے گا اے دا سن چھوٹا ہے
ये बाल लड़ेगा, ये बच्चा लड़ेगा, जैसे इस बार बार आखे ना बच्चा लड़ेगा, मैंने मौला दी कसम है खून ही अलीदा। खून आई जमरुद भाई, खून आई अलीदा, शहजादे नु दादे अली वाला जलाल आया, चाचे अब्बास दे लहजे च शहजादे जेड़ा अपना तारुफ कराया है। कसीदा पढ़िए, हंस के देखिया करो जाकिर, हंस के वे साड़ी थकावट ले जाओ। और देखे कासिम पानी साढ़े कब्जे च, दरिया मेरे कब्जे च, एवे 9 लाख फौज साड़ी, जमीन करबला ते कब्जा साड़ा है। जिसले इस आखे ना पानी साढ़े कब्जे च, शहजादा मीर कासिम नु जला लाया, शहजादे जेड़ा पहला जुमला आखे, इत्थे मैनू पता चलने कि कसीदा पढ़ना चाहिए या नहीं। शहजादा प्या दे बहत दरिया को, बहते दरिया को, उस आखे पानी मेरे कब्जे च, शहजादे आखे दिमाग दे इलाज करा, बहते दरिया को मैं जूती में छुपा सकता हूं, यो बहते दरिया को मैं जूती में छुपा सकता हूँ। फरदेसानी तक सफर करे जे थे, फरदेसानी ते वेखांगे कि कसीदा पूरा करना चाहिए या नहीं, दुआ इतनी दे दिया कि सफर खैर ना गुजर जावे। शहजादा फरमा रहे बहते दरिया को मैं जूती में छुपा सकता हूँ, बहते दरिया को मैं जूती में छुपा सकता हूँ, हाँ बहते दरिया को मैं जूती में मैं दुनिया को मिटा सकता। जियो सुभान अल्लाह, बन के अब्बास मैं दुनिया को मिटा सकता, बन के अब्बास मैं दुनिया को मिटा सकता हूँ, बन के अब्बास मैं दुनिया को मिटा सकता हूँ, बन के अब्बास मैं दुनिया को मिटा सकता हूँ, बन के अब्बास मैं दुनिया को मिटा सकता हूँ, बन के अब्बास मैं दुनिया को मिटा सकता हूँ, बन के अब्बास मैं दुनिया को मिटा सकता हूँ, बन के अब्बास मैं दुनिया को मिटा सकता हूँ, बन के अब्बास मैं दुनिया को, बन के अब्बास मैं दुनिया को मिटा सकता हूँ। उस आखे कासिम सन छोटा है दावा वड्डा है, जागो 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 जागो, सन छोटा है दावा वड्डा है, दावा वड्डा है सन छोटा है दावा वड्डा है। शहजादे फरमाया तुहानू पता ही नहीं मैं पुत्र किदा, तुहानू पता ही नहीं मैं पुत्र किदा, तुहानू पता ही नहीं मैं पुत्र किदा। उन्हें आखे कासिम तारफ करा, शहजादा मुस्कुराए, कमीने वाले पास विकी पिया दे मैं मुबाहला की सदाकत में किसा वाला हूँ, मैं मुबाहला की सदाकत में किसा वाला हूँ, मैं मुबाहला की सदाकत में किसा वाला हूँ, मैं मुबाहला की सदाकत में किसा वाला। जिस बंदे पुनर रमजान का जश्न मनाने उन लुत्फ बड़े गलदा, शहजादे फरमाया तू गल्लां कर रहे मैन सुजान, मैं ही रमजान में एक सब्ज कबा वाला हूँ, मैं ही रमजान में एक सब्ज कबा वाला। उठ के बोलो हक दा नहीं हुंदा सरच, मेरी दहलीज पे आदम भी दुआ कहता है,
कासिम से हसन तुझको दिखा सकता हो, हसन तुझको दिखा सकता हो, बन के कासिम हसन तुझको दिखा सकता हो, तेरे हर मर्द का रथ में बना सके। सलामत रखे जी, बसते रहो, सलामत रहो। और किसी का भी दिल करे थे झकना नहीं। ओ लो जी, सुभान अल्लाह, अल्लाह मौला जी तुहानू सलामत रखे। साढ़े ना नाराज ना हो करो यार, मजबूरियां बंदे इन्हां दी बनदियां ने। ते इमरान, तेरा रजब अली थकावट लथी है कोई? अल्लाह मौला जी तुहानू सलामत रखे। तुसीं अज़ादार है वो ते असीं है वा, मौला गवानी अज़ादारां दे बगैर ज़ाकिर एक टके दा कोई नहीं। ते तुहाड़ी दुआवां लै के पूरे मुल्क च टुरियां फिरदियां ने, ते अगर कोई गलती हो जाए तो अल्लाह अली दर गुजर कर लिया करो, कुछ नहीं होंदा। तुहाडे पुत्तरां, तुहाडी औलादां, तुहाडे नौकर। कसीदा एक और तिलावत करिए जी, जिहड़े हूं हां भी नहीं कर रहे। कसीदा पढ़िए जनाब, बिल्कुल नवा कसीदा। एक है पढ़ते हैं, उसके बाद एक हुक्म है कसीदे का, फिर वह तिलावत कर देंगे। सर जी बिल्कुल नवा कसीदा है, तो इस अकीदे, इस कसीदे का अकीदे नाल तल्लुक है। जेड़ा बंदा अली अन वलीउल्लाह पढ़ना आओ जब समझदा है, उस मातमी दे नाल मेरी बात है, दूसरे बंदे दे नाल मेरी गल ही नहीं है। दरवाजा खुले, बल्कि दरवाजे लगे ही नहीं जा सकता है। बहरअल लगे ने, इधर तो कोई नहीं लगे। कसीदा पढ़िए जी। मेरे मुस्तफा का ऐलान है, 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 मेरा भाई मेरी शान है, मेरा नाम अली का ही नाम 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 है। घर सजदों में मुर्तजा न हो, असल रब की विला न हो, दर असल रब की विला न हो, तो नमाज पढ़ना हराम है, तो नमाज पढ़ना हराम है, तो नमाज पढ़ना हराम है, तो नमाज पढ़ना हराम। सुभान अल्लाह, इमाम हुसैन बादशाह तुहानू सलामत रखे। एक मशवरा दे के जा रहे हैं, अली दे मुनकर ने एक मशवरा दे के जा रहे हैं। सर चाओ नौकर वाले पास वेखे, अली बादशाह दे मुनकर नू मशवरा दे के जा रहे हैं। एक एक लफ्ज़ दे नाल सफर करना, तो दुआ कर देना। अली बादशाह दे मुनकर नू मशवरा दे के जा रहे हैं। बड़ा बद नसीब है तू बशे, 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 तू अली के इश्क को छोड़ कर, अली के इश्क को छोड़ कर, तू अली के इश्क को छोड़ कर, चर्चा को छोड़ कर, तू अली के इश्क को छोड़ कर, क्यों भटक रहा है उधर बदर, इंसान बल सुन मशवरा, इंसान बल सुन मशवरा, इंसान बल सुन मशवरा, जग छोड़ दे उस दर पे आ, जग छोड़ दे उस दर पे आ, जिस दर का ईसा गुलाम है। अल्लाह मौला तुम सलामत रखे। एक सलवात बारे दीगर तिलावत फरमा। उजड़ गई अली दियां
रोवण वाले इज्जतदारों, माह रमजान का महीना यो महीने जिद ज़ैनब यतीम हो गई। शहादत ते आखिर अले जाकिर दा हक होंदा पढ़ना, लेकिन मैं कोशिश करदा वक्री वंड दे नाल तुहानू एक वैंड सुना जावा। अली दी आवाज़ आई हसन हुसैन वंजो लाल मदीने, मेरी आलिया नू कूफे ले आओ भाई। अगर कोशिश करो तो लाइट मदम कर दियो, बंद कर दियो, बंद कर दियो, कोई मसला नहीं। मसाहिब मौला दा और इंज ही होना चाहिए जिमें असं 10 मुहर्रम मनाने हैं। थोड़ा नुकसान है अली दी शहादत, बस ठीक है, बंद रहने दियो, कोई मसला नहीं। मेरा लाल जाओ आलिया नू कूफे ले आओ, मेरी दी मेरी जिंदगी इच बाबे दी शाही वेखे, नाले कूफे दे रावां तो वाकिफ हो जावे। बंदे समझे नहीं रोवण वाले इज्जतदारो, हसन हुसैन मदीने पहुंचे, आलिया हुसैन दे सामने इंज बैठे जिवें नमाजी तशहुद च बांदा है। अली दी बेटी फरमाया भेरा हसन तुसा परेशान हो? हाँ आलिया मैं परेशान हाँ। बीबी बाबे फरमाए कि तुहानू कूफे लैके जावना है। मखदूमा परेशान इस वस्ते हाँ, तुसा तो कदे वेड़े च नहीं टुरे। बीबी तुसा तो कदे सूरज नहीं दिठा, परेशान इस वस्ते हाँ, तुहानू कूफे किवें लै जावीए। बीबी फरमाया मेरे बाबे का हुक्म है, मैं वहनी हाँ। रोमन अले इज़्ज़तदारो महमल तैयार हो गए। अली दियां नफीस मिजाज दियां महमलां ते सवार हो गई, काफिला टुर रही है। आलिया दे उठ दे सज्जे पासे हसन दा घोड़ा है, खब्बे पासे हुसैन दा घोड़ा है। मेरी सैन महमल दा पर्दा हटा के पिया दिए, फेरा हसन सारे जो आए वो मेरा गाजी नहीं आया। अजादारा तेरी हाय नहीं बुलंद हुई। बीबी फरमाया सारे जो आए हो मेरा गाजी नहीं आया। डा निकली इमाम हसन दी, मेरे मौला रो के फरमाने ने आलिया तोड़ा उठ हवेली च बाहर निकले, जिथा जिथा तोड़े उठ दे कदमा दे निशान लगे न। अपने सर दे अमामे दे नाल अब्बासो निशान महे मिटे दे, ते आसमान आले पासे मुंह करके पिया दे अल हिजाब, पखियो बाहर ना आवे है अली दी परदेदार दिया बाय। अल्लामा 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 नो बहना दे परदे सलामत होवन यार, मैं बहना दे परदे कुर्बान करा। पखियो बाहर ना आवे है, कायनात दिया मरशजा दिया ततहीर दिया मलकाजा दिया बीबियां बाहर आ गई, पखियो बाहर ना आवे आए, कोई बंदा बशर बाहर ना आवे। अली दियां दियां दे सवारियां लग दियां पईयां। रोवण वाले इज्जतदारो काफला कूफे पहुंचे आए, अली दी आई शाही एडा सोहना इस्तकबाल होया आलिया दा। बीबी दे ज़हन च आए कि हुण जदों मैं कूफे आसा मेरा इस्तकबाल इवें होसी। बंदे समझे नहीं, अली दी दे उठ दी मुहार नपीए। अली फरमाया आलिया कोई परेशानी तो नहीं हो, इतने बजुर्ग एक वहन करते होंगे, अगर हाए करते हो तो बजुर्गों मैं वहन पढ़दा। बजुर्ग आते होंगे जिस वे अली आखे ना आलिया कोई परेशानी तो नहीं हुई, कोई तकलीफ तो नहीं हुई। आलिया रो के पिया दी बाबा मेरे बेशक नाल कनीजा है ना, अते वीर भी है ना हमराही, आवे कोई तकलीफ ना ज़ैनब को, की कोशिश हर बाई। आज सर से ले आओ ते मैं वेड करके जा रहा। बीबी रो के पिया दी मैं अपनी मर्जी नाल वे बाबा, हाँ कयाम करेंदी आई बहु राहत बख्श कचावे हाण पर थक पई है जहरा। ओ बाबा मैं कदे इतना सफर नहीं किया, मैं सदक हो जावा यार, मैं बहना दे परदे कुर्बान करा। रोवण वाले इज्जतदारो मां प्यो नसीब होवो, वड्डा नुकसान होया अली दियां धीआं दा।
ਰੋਵਣ ਵਾਲੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਵੱਖਰੇ ਮੁਕੱਦਰ ਨਲੀ ਦੀਆਂ ਦਈਆਂ ਦੇ ਈਦ ਦੀਵਾਰੀ ਆਈ ਤੇ ਬਾਬਾ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਿਆ ਕਫਨ ਦਾ ਵੇਲਾ ਆਇਆ ਤੇ ਪੇਖੀ ਮੁੱਕ ਗਏ ਭਾਈਜਾਨ ਆਲੀਆ ਜਿਹੜੀ ਗਰੀਬ ਆਈ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਕਫਨ ਮਾਫ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਮਖਦੂਮਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਜਹਾਨ ਚ ਵਾਦ ਬੀਬੀ ਏ ਮਸੂਮਾ ਭਰਾ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਲਾਸ਼ੇ ਤੇ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਦੀਏ ਸਜਾਦ ਰੋਂਦਾ ਕਿਉਂ ਏ ਮੈਂ ਕੋਈ ਕਫਨ ਮੰਗਿਆ ਏ ਸਜਾਦ ਤੋਂ ਰਤ ਨਾ ਰੋ ਮੈਂ ਗਰੀਬ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਧੀਆਂ ਇਸੇ ਚੋਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਭਲਾ ਹੋਵੇ ਯਾਰ ਭਲਾ ਹੋਵੇ ਯਾਰ ਭਲਾ ਹੋਵੇ ਹਾਏ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਆਪਣੇ ਗਮ ਚ ਕਦੀ ਨਾ ਰੋਵੋ ਯਾਰ ਤੁਹਾਡੀ ਨਸਲ ਆਬਾਦ ਹੋਵੇ ਜਿੰਦਾ ਹੱਥ ਆਜ਼ਾਦ ਏ ਉਹ ਸੀਨੇ ਤੇ ਲੈ ਆਵੇ ਜਾਂ ਸਰ ਤੇ ਲੈ ਆਵੇ ਰੋਵਣ ਵਾਲੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਜਿਸ ਹਸਤੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਸ਼ੀਆ ਕਹਿਲਵਾਨੇ ਆ ਸਲੀ ਨੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਬੇ ਬੜੀ ਬੇਦਰਦੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮਾਰੇ ਆ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਈਦ ਉੱਠ ਦੀ ਮੁਹਾਰ ਚ ਹੱਥ ਪਾਇਆ ਅਲੀ ਉੱਠ ਟੁਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਇੱਕ ਜਾ ਤੇ ਆ ਕੇ ਅਲੀ ਆਖਿਆ ਅਲੀ ਆ ਪਰਦਾ ਹਟਾ ਬੀਬੀ ਫਰਮਾਇਆ ਬਾਬਾ ਖੈਰੇ ਅਲੀ ਫਰਮਾਇਆ ਅਲੀਆ ਪਰਦਾ ਹਟਾ ਤੇ ਵੇਖ ਇਹ ਕੂਫੇ ਦਾ ਮੇਨ ਬਾਜ਼ਾਰ ਏ ਮਰਹਬਾ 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 ਜਿਹਦੀ ਹਾਏ ਨਹੀਂ ਬੁਲੰਦੋ ਹੀ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਕਿਹੜੇ ਖਿਆਲ ਚ ਅਲੀਆ ਏ ਕੂਫੇ ਦਾ ਮੇਨ ਬਾਜ਼ਾਰ ਏ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਏ ਅਲੀ ਚੰਦ ਕਦਮ ਟੁਰੇ ਨ ਵੱਲ ਅਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦੇ ਨਾ ਅਲੀਆ ਮਹਮਲ ਦਾ ਪਰਦਾ ਹਟਾ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਬਾਬਾ ਹੁਣ ਕੀ ਹੋਏ ਅਲੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਏ ਅਲੀਆ ਵੇਖ ਏ ਕੂਫੇ ਦਾ ਦਰਬਾਰ ਏ ਢਾ ਨਿਕਲੀ ਅਲੀ ਨੇ ਦੀਦੀ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਬਾਬਾ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਦਰਬਾਰਾਂ ਦਾ ਸਾਰੋ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਕਰਾਇਆ ਵੇਂਦਾ ਏ ਉਹ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੇਰੀ ਧੀ ਆ ਅਲੀ ਫਰਮਾਇਆ ਅਲੀਆ ਆਗਾ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀ ਦਰਬਾਰ ਚ ਖਾਲੀ ਵੱਲ ਲਈ ਆ ਰੱਲੀ ਆਲੀ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਦੀ ਬਾਬਾ ਇਨਸਾਫ ਆਪ ਕਰ ਉਹਦੇ ਪਿਓ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਜੋ ਕੋਈ ਨਾ ਹਾ ਤਾਈਓ ਵਿੱਚ ਦਰਬਾਰ ਗਈਆ ਏ ਬੇਵਾਰ ਸਮਝ ਕੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾ ਨਾ ਕੀਤਾ ਸ਼ਰਮ ਹਈਆ ਏ ਬੀਬੀ ਅਦੀ ਬਾਬਾ ਮੇਰੇ ਦਰਬਾਰ ਕੇ ਸਜਣਾ ਏ ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਦੇ ਪੁੱਤਰ 18 ਹੈ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਹਿਲ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਸ਼ਾਹ ਏ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਮੇਕੂ ਵਿੱਚ ਦਰਬਾਰ ਛੜੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਣ ਤਖਤ ਹਲਾ ਮਰਹਬਾ ਇਹ ਆਕੀ ਅਲੀ ਨੂੰ ਰੋਵਣ ਦਾ ਇਹ ਆਕੀ ਅਲੀ ਨੂੰ ਰੋਵਣ ਦਾ ਰੋ ਅਲੀ ਜਿਤਨੇ ਦਿਨ ਰਹੇ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਹਲਕੇ ਦੇ ਮਾਤਮੀ ਹੋ ਨਾਲ ਫਿਰ ਅਫਤਾਰੀ ਕਿਸੇ ਧੀ ਦੇ ਨਾਲ ਫਿਰ ਸਹਿਰੀ ਕਿਸੇ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਨਾਲ ਰੋਵਣ ਵਾਲੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ 19 ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੀ ਰਾਤ ਆਈ ਏ ਨਾ ਅਲੀ ਆਪਣੀ ਬੇ ਔਲਾਦ ਧੀ ਦੇ ਘਰ ਆਏ ਨਾ ਸੈਣ ਕਲਸੂਮ ਨੇ ਗਾ ਰਹਾ ਹੈ ਇਫਤਾਰੀ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਨੇ ਆਪਣੀ ਧੀ ਦੇ ਘਰ ਕੀਤੀ ਹੈ ਰੋਵਣ ਵਾਲੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਰਾਤ ਗੁਜ਼ਰ ਰਹੀ ਹੈ ਅਲੀ ਹਸਨ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲਿਆ ਹੈ ਤੁਰਦੇ ਤੁਰਦੇ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਹੁਜਰੇ ਚ ਆਏ ਨੇ ਵੇਦੇ ਕਿਹਾ ਨੇ ਹੁਸੈਨ ਨਮਾਜ਼ ਵਦਾ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਵਹਿਣ ਪਿਆ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦਾ ਹੁਸੈਨ ਨਮਾਜ਼ ਪਿਆ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੈ ਸ਼ਬੀਰ ਨਮਾਜ਼ ਮੁਕਾਈ ਰੋਵਣ ਵਾਲੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਅਲੀ ਪਹਿਲੀ ਹਕਲ ਦਿੱਤੀ ਹਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦੇ ਨੇ ਹੁਸੈਨ ਮੇਰਾ ਲਾਲ ਮੈਨੂੰ ਸੁਣਾਣ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਪਿਓ ਅਲੀ ਆ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਈ ਬਾਬਾ ਖੈਰੇ ਅਲੀ ਫਰਮਾਇਆ ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਲਾਲ ਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਨੇ ਕਤਾਰ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਨਾਂ ਰਲਾਈ ਤੁਰਦੇ ਤੁਰਦੇ ਉਸ ਜਾ ਤੇ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਅਲੀਆ ਦਾ ਹੁਜਰਾ ਮੈਨੂੰ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਏ ਜਿਹੜੀ ਜਿੰਦੀ ਆਏ ਨੀ ਬੋਲਣ ਦੋਈ ਇੱਕ ਲਾਜ਼ਾ ਮੇਰੇ ਲਿਬਾਸ ਵੇਖੋ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵੇਣ ਕਰ ਜਾਵਾਂ ਰੋਵਣ ਵਾਲੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਮੈਨੂੰ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਏ ਅਲੀ ਜਿੱਥੇ ਕਿਆ ਏ ਆਲੀਆ ਸੁੱਤੇ ਹੋਏ ਆਣਾ ਕਲਸੂਮਾ ਦੀ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਆਲੀਆ ਨੂੰ ਜਗਾਵਾਂ ਅਲੀਆ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਧੀ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਧੀ ਨੂੰ ਖੁਦ ਜਗੇ ਨਾ ਅਲੀ ਟੁਰਦੇ ਟੁਰਦੇ ਅਲੀਆ ਸਹਿਣ ਦੇ ਕਰੀਬ ਆਏ ਨਾ ਇਤਨਾ ਝੁਕੇ ਨਾ ਇਤਨਾ ਝੁਕੇ ਨਲੀ ਦਾ ਅਥਰੋ ਸਹਿਣ ਦੇ ਰੁਖਸਾਰ ਤੇ ਝੜਾਇਆ ਮੈਨੂੰ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮੇ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਤੜਪੀ
अकल मार किया दिए बाबा गाजी ने होनिया के रुआई अल्लामान अल्लामान सर दे हाथ मारो ली दिया दिया दी हसरत या ओ बाबा गाजी ने होनिया के रुआई अली दी आवाज या लिया आज बाबा कुछ मंगसी अदा कर सया आदि बाबा जी वे मर्जिया भी उमे कद उमे आखो अलिया दिन आलिया नाराज ना होवे ते एक बारी मैनू टुर के भी खा बीबी इंज तड़पीए जिवे मछली पाड़ी दे बगैर तड़पदी है अली धी दा मथा चुमी आया रो रो के पिया देर तू घर बिच टुरदा सरदा माधव आयो सिखिया कर कोई आसी असे भला होवे जिन्हां दी हाय बुलंद हो गई अली रंगे ने रो रो के पिया देर तू घर बिच टुरना आयो सिखिया कर कोई आसी अजे है नबजार में को चिंता है भला होवे अजादारो मैं मुके ना पिया इमरान भाई थोड़ी फूड़ी कबूल होवे रोमना ले अजादारो मिंबरे हुसैन ए गाजी दे इल्मत मेरा हाथ रोमना ले अजादारो अजाने फजर दा वक्त करीब आया अली अपने हुजरे चो बाहर निकले कतार धियां दी ना लई अली अगे वध के दी बाबा आज नमाज साडे रले पड़ो अल्लाह जाने केड़े ख्याल च बैठे हो बाबा आज नमाज साढ़े रले पढ़ो थोड़ा आवाज ज्यादा करो मैं वैंड कर जावा अली आज नहीं मेरी धी मैं जमात करावनी है मैं मस्जिद पिया वे ना अली टुरदे टुरदे मस्जिद आए ना रोवना ले आजादार अल्लाह दी मखलूक अली दा राह डकना शुरू की था बतखा अली दी इबादत दामन मुंह च लेके जांदियां ने ना जा ज़ैनब यतीम होवे सिया आदियन न जा लिया यतीब तेरी हाय नहीं निकली अजादारा मसाइब ने मौत पढ़ के जा रहे हैं जेड़े हलके दे मात भी एक बारी हाथ चाओ जेड़े हलके दे मात भी हाथ खड़ा करो तनु आलिया दी यतीमी दा वास्ता हाथ शर्थ ले ओ मैं वेड़ कर जावा रोवण ले अजादारो अली मस्जिद दाखिल होए ना अली दी दीन पई है ए जालिम सुत्ता पिया तलवार बाद थले रखी हुई है अली करीब आए ना पैर दी ठाकर मारी है अकल मार के आ दे ने जाए मेरी ज़ैनब नु यतीम कर नाला अली फरमाया जाग मेरिया धिया दे वाल भला होवे मैं वैण दी करीब आ गई रोवणा ले आजादारो मैंने मिंबर दी कसम दो अजाना तौसीफ भाई अली दी धी औखियां सुनियां एक उनवी रमजान कूफे अली दी अजान एक दस मुहर्रम करबला दा जंगला अली अकबर दी अजान मैंने मिंबर दी कसम अली गुलदस्ते अजान थी आए न अली पहला कलमा पढ़े अल्लाह मैं इक वैण करना है इमरान भाई तेरी फूड़ी कबूल होवे मेरे वीरां दी मेहनत कबूल होवे मेरा दिल मैं वैण कर जावां रोवणा ले आजादार जिंदगी दा पता कोई नहीं अली अजान दित्ती है मुसल्ला इबादत आए अली तकबीरतुल इहराम बुलंद कीती अल्लाहु अकबर रोवणा ले आजादार अली रकू कीता है हाय नहीं बुलंद होई अली सजदा कीता है मैंने मिंबर दी कसम ए कमीना सफा चीर दा गाया है इस कमीने वार कीता है अली दा सारे नि खुलिया है जिवें कुरान खुलदा है जब
للامير المؤمنين ايش لي في ادا لغي ضرب امير ما دام اكو جبل مينا رقصا ادي الگ آیا سرغ پسینا ماتم حسین